الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وقال الله تبارك وتعالى قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه القدسي قال الله تبارك وتعالى يا محمد منزل عليك كتابا لا يغسله بالماء صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زور سے ایک بار درود شریف پڑھ لے اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا حبيبنا وسندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم بزرگان محترم عزیز نوجوانوں پردے میں بیٹھ کر سننے والی عزیز بہنوں اور ماؤں آج کی اس مبارک مجلس کا دلہا تو ہمارے حافظ زکریہ ہیں انہوں نے بھی قرآن پاک کی آخری سورت اور آخری آیت سنائی یہ مجلس اور یہ مجمع آج ان کے حافظ قرآن ہونے پر منعقد کی گئی اللہ تعالیٰ شانہ انہیں قرآن کے حروف کے حفظ کے ساتھ اللہ ان کو قرآن سمجھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے ان کو حافظ قرآن کے ساتھ عالم قرآن اور عامل بالقرآن بھی بنائے بزرگان محترم آج اس جمعے کی رات میں اب آج ایک بہت بڑا مجمع
ضلع سورت قصبہ الپاڑ کی جامع مسجد میں یہاں جمع ہے. اگر آج کی مجلس میں حافظ زکریہ کے دادا حاجی عبد الرشید خان پٹھان صاحب مرحوم رحمت اللہ علیہ آمین کو سب اللہ ان کی قبر کو نور سے بھرے, زور سے آمین کرو اللہ ان سے راضی ہو جائے. اگر وہ فرشتہ صفت انسان اگر آج ہوتے اور اپنے پوتے کو دیکھ کر, حافظ قرآن دیکھ کر وہ اتنے خوش ہوتے کہ آپ نہ پوچھو بات. میں اللہ کے اس گھر میں بیٹھ کر کہہ رہا ہوں, اللہ کے اس گھر میں مجھے کہا تھا مرحوم حاجی عبد الرشید خان پٹھان نے کہ میں زندہ رہوں یا نہ رہوں, مولانا میری آخری تمنا ہے یہ بچے آپ کو سونپے ہیں, یہ میرے بچے عالم بن جائیں, یہ میری زندگی کی تمنا ہے. آپ سوچو آخری زندگی میں لوگ کیا کیا تمنائیں کرتے ہیں, میرا بچہ مالدار ہو جائے, میرے بچے کے پاس گاڑی ہو جائے, میرے بچے کو فورن کے ویزا مل جائے. مگر ایک بوڑھا آدمی زندگی کی آخری ایام گزار رہا ہے, آخری سال گزار رہا ہے, اور اس کو آخرت کی فکر ہے کہ میری آنے والی نسل جو پوتوں کی شکل میں ہے یہ عالم بن جائیں, حافظ بن جائیں, قرآن کے قاری بن جائیں, تاکہ اللہ میری آخرت چمکا دے اور میرے درجات بلند. حقیقت میں آج حافظ زکریہ کے والد ہمارے بھائی معاذ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, حافظ زکریہ کی دادی کو بھی, ان کے بھائی بہنوں کو بھی, ان کے تمام رشتہ داروں کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ایک چھوٹے سے بچے کے سینے میں جس کی ڈھاڑی بھی نہیں نکلی ہے ابھی, اللہ نے اس کے سینے میں قرآن کو محفوظ کر لیا. اللہ تعالیٰ اس کو تادم حیات اس کے سینے میں محفوظ فرمائے. تو یہ حاجی عبد الرشید خان مرحوم کی دعائیں تھیں کہ آج یہ بچہ حافظ بن رہا ہے, اور آپ کے سامنے اس کا بڑا بھائی مولوی یحییٰ یعنی قریب عالم بن جائیں گے انشاءاللہ العزیز, بولو زور سے. تو یہ سب چیزیں اگر گھر والوں کے لیے, محلے والوں کے لیے, الپاڑ والوں کے لیے اللہ کی نعمت ہے, تو امت کے لیے بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان قرآن کے حافظوں کی, قرآن کے عالموں کی قدردانی کی توفیق نصیب فرما. بزرگان محترم, میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, کیا آپ کا کوئی چہیتا دوست ہو, کیا آپ کے رشتہ داروں میں آپ کی چہیتی بہن ہو یا خالہ ہو یا ممانی ہو, آپ کے محارم میں سے, چاہے سگا بھائی بہن ہو یا اولاد میں سے کسی کا لیٹر آ جائے آپ کے نام, پوسٹ ہی میں آ جائے, چاہے ڈاک خانے میں آ جائے, آپ کے نام لیٹر آیا ہے اور پیچھے لکھا ہے کون لکھنے والا ہے, آپ نام پڑھ کر ہی خوش ہو جائیں گے اور پھر خط پڑھیں گے تو آپ اپنے دل سے پوچھو کہ پڑھنے والا کتنا خوش ہوگا, اور جب وہ لکھنے والے کو کہے گا کہ تیرا خط مل گیا ہے اور میں پورا مضمون پڑھا ہوں تو وہ کتنا خوش ہوگا. تو مسلمانوں ذرا سوچو, یہ قرآن پاک اللہ کا ایک خط مبارک ہے, بے شک بولو جو الامت کے نام ہدایت نامے کے طور پر, بے شک بولو زور سے, اللہ نے بھیجا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا بندہ جب اس کو پڑھے گا, بے شک بولو زور سے, تو اللہ خوش ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تو اس بچے کے حافظ ہونے پر اللہ خوش نہیں ہوگا؟ قرآن پاک میں ہے کہ دنیا میں اگر کوئی مومن کے پاس سب سے بڑی نعمت ہے تو یہ نعمت ہے کہ اللہ اس مومن بندے اور بندی سے راضی ہو جائے. ورضوان من اللہ اکبر, اللہ کی رضامندی کسی بندے اور بندی کے لیے بے شک بولو سب سے بڑی چیز ہے. ڈاکٹری کا ڈگری تو غیر مسلموں کے پاس بھی ہے, پورا مجمع زور سے بولو, میں آپ کو حقیقت سمجھا رہا ہوں, بولو غیر مسلم ڈاکٹر ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے, بولو زور سے.
انجینئر، زور سے بولو، انجینئر غیر مسلم ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ پروفیسر نہیں ہوتے، لیکچرر نہیں ہوتے، ممبر آف پارلیمنٹ نہیں ہوتے، ودھایک نہیں ہوتے، پرائم منسٹر اور پردھان منتری غیر مسلم نہیں ہوتے، سب کچھ ہوتے ہیں۔ مگر مسلمانوں، بے شک بولو، قرآن سے بڑھ کر مومن کے پاس بے شک بولو کوئی نعمت نہیں، بولو زور سے بے شک اس سے بڑھ کر کوئی ڈگری نہیں۔ ایجوکیشن لینا چاہیے، تعلیم دنیا کی کوئی بری چیز نہیں، تعلیم دنیا کی بھی اللہ ہی نے انسان کو دی ہے۔ پورا مجمع زور سے بولو، دنیاوی تعلیم بھی انسانوں کو کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی۔ انسان تو بیچارہ ماں کے پیٹ سے آیا، ماں کے پیٹ میں اس کو کچھ خبر ہی نہیں تھی کہ میں کون۔ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹ سے اللہ نے پیدا کیا، تم تو کچھ بھی نہیں جانتے تھے، یعنی جاہل تھے۔ یہ مدرسے ہیں جہاں سے بچے فارغ ہوئے ہیں۔ آپ دنیاوی تعلیم لیتے ہیں تو ساتھ دینی تعلیم بھی لیجئے تو آپ کی زندگی میں چمک پیدا ہو جائے گی۔ اونلی آپ دنیاوی تعلیم لیں گے تو آپ دنیاوی تعلیم میں یہ پڑھیں گے کہ یہ کرسی کس نے بنائی، تو کوئی جواب میں کہے گا کہ رمن کاکا نے بنائی، انسان نے بنائی، کوئی نام لے لو، کوئی بھی انسان نے بنائی۔ یہ اسکول کی تعلیم کی آخری حد ہے، سن لو۔ میں بھی کالج کیا ہوں، میں نے بی اے انگلش پاس کیا ہے۔ یہ دنیاوی تعلیم گاہ ہے، چاہے امریکہ کی اسکول کیوں نہ ہو۔ یہ کرسی، یہ چیئر کس نے بنائی؟ تو اسکول والوں کی آخری علم کی حد ہے کہ رمن کاکا نے بنائی۔ مگر اس سے کام ابھی پورا نہیں ہوا، ابھی کام تو آگے باقی، منزل اور باقی ہے۔ یہ مدرسہ آپ کو بتلا گیا، رمن کاکا کو کس نے پیدا کیا تھا؟ بولو زور سے، ذرا زور سے بولو نا، کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے۔ پورا مجمع جواب تو، رمن کاکا کو کرسی بنانے کی عقل کس نے دی تھی؟ یہ مدرسہ بتلاتا ہے، یہ ایمان بول رہا ہے۔ آپ جو بول رہے ہیں نا، یہ ایمان بول رہا ہے۔ اس لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں تو مسلمانوں کو برا لگتا ہوں، برا لگتا ہے، لگاؤ آپ۔ میں نے کہا برا لگانے کو کہہ رہا ہوں، میں تو آپ کی بھلائی کے لیے کہہ رہا ہوں۔ اگر آپ صرف دنیاوی تعلیم دیں گے اور دینی تعلیم سے بچوں کو محروم رہیں گے، آپ کی اولادیں آپ کے ہاتھوں میں سے نکل جائیں گی۔ ہو سکتا ہے آپ جو بچوں کو دینی تعلیم نہ دے تو بچوں کو جاہل رکھنے کی بنیاد پر کہیں آپ کو جہنم کا منہ نہ دیکھنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ دنیاوی تعلیم کے بھی فائدے ہیں، اپنی جگہ پر کوئی انکار نہیں کر رہا ہے۔ میری والدہ بیوہ تھی، جوانی میں بیوہ ہو گئی تھی، 32 سال کی عمر میں۔ میرے والد حضرت مولانا آدم صاحب رحمتہ اللہ علیہ ڈابیل جامعہ اسلامیہ ہی سے فارغ تھے۔ میری بیوہ والدہ کو یہ معلوم تھا کہ ایجوکیشن کے فائدے ہیں۔ میں ایس ایس سی کے بعد آگے پڑھنا نہیں چاہتا تھا، مگر وہ اتنی سخت تھی تعلیم میں کہ نہیں، دین کے ساتھ دنیا پڑھنی پڑے گی۔ یہ دنیا کا علم مجھے بچپن سے ہی سکھایا تھا والدہ نے کہ یہ دنیا کا علم بھی، زور سے بولو، کس نے انسان کو دیا؟ بھائی بولو نا زور سے، اللہ نے۔ تو ایسے مدرسے میں بھیجا، ایس ایس سی کے بعد جہاں بی اے تک کی تعلیم تھی، دارالعلوم فلاح دارین ترک سر۔ اور میرا جب مارک شیٹ سال میں آتا تھا شابان میں، تو دیکھتے تھے کہ انگریزی میں، گنیت میں، سائنس میں، ہسٹری میں، جیومیٹری میں اس کے کتنے نمبر آتے۔ آج میں دعا کرتا ہوں اللہ نے ان کو رمضان میں ایمان کے ساتھ موت عطا فرمائے۔ 45 سال تک دیوا گاؤں کی جوان لڑکیوں کو قرآن اور بہشتی زیور پڑھایا، پوری زندگی جوانی میں رہی، پردے میں رہی، پوری زندگی پردے میں رہی۔ درزی کلاس گاؤں کی بچیوں کو سکھاتی تھی اور حلال روزی کماتی تھی، پھر گاؤں والوں نے مدرسہ سپرد کیا۔
मगर दीन के साथ उन्होंने मुझे दुनिया पढ़ा। उनको मालूम था कि दुनियावी तालीम के फ़ायदे, मुझे बराबर याद है, अल्लाह गवाह है, आज उल्पाड़ की जामा मस्जिद में मुझे ये कहती थी कि अंग्रेज़ी पढ़ लो, शायद कभी अल्लाह ने मुकद्दर में लिखा हो और कहीं अंग्रेज़ी में दीन की बात करने की बारी आई और आप सिर्फ अरबी जानते हो अमेरिका, इंग्लैंड, कनाडा वगैरह में, तो आप उनके सामने मुंह बन करके बैठे रहोगे, आप किस तरह करोगे, आप अल्लाह का दीन लोगों को किस तरह पहुंचाओगे, बराबर मुझे याद है। आज मैं इन सारे ममालिक में जाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, और शनिचर इतवार को जो बयानात होते हैं यूट्यूब पर है, देख लो आप, इंग्लैंड कनाडा अमेरिका के बयानात देख लो आप, वो इंग्लिश में है, चाहे वो आधे घंटे के हैं मगर देख लो आप, वो अंग्रेज़ी में है वो। भाई बेशक बोलो ना, आप दुनिया भर की जबानों में अल्लाह के दीन को पहुंचा सकते हैं, पहुंचा सकते हैं ना। तो मैं आपको ये बतलाना चाह रहा था कि ये मदारिस जहाँ से ये बच्चे हाफिज कुरान हो रहे, आलिम कुरान हो रहे, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत। हमारे मदरसे में भी बच्चे नापास होते हैं, ये शाबान का महीना आएगा ना तो मदरसे के सदर गेट पर बोर्ड लगते हैं, अरबी अरबी पहले में इतने नापास, अरबी दो में इतने नापास, अरबी तीन में इतने फेल, अरबी चार में इतने फेल। मगर हमारे बच्चे कभी तापी नदी में कूदते नहीं। कभी सुना कि जामियतुल किरात कफ लेता या डाभेल या तरकेसर का कोई लड़का नापास हुआ तो नदी में कूदा? भाई ज़ोर से बोलो, कभी सुना है आपने? नहीं सुनोगे, सुनोगे भी नहीं कयामत। क्यों? ये नेमतों पर शुक्र भी सीखते हैं मदरसों में, और ज़ोर से बोलो मुसीबतों पर सब्र भी सीखते हैं, ये मदरसों में पढ़ाया जाता है। दूसरे साल मेहनत करके और ज़्यादा मेहनत कर, एक भी बच्चा आपको नहीं मिलेगा जो सुसाइड करे। अभी दो चार दिन के अखबार में था, कोई गैर मुस्लिम भाई मंदिर गया था दूर दर्शन करने के लिए, उसको बस में अटैक आया, तो बस वाले उसको कोई जगह हॉस्पिटल ले गए काठियावाड़ की साइड का, और था वो अंकलेश्वर का हिंदू भाई, उसको अटैक आया हॉस्पिटल ले गया, हॉस्पिटल में उसका इंतकाल हो गया। वहाँ से खबर आई आईडी कार्ड देखकर, उसका बच्चा 12वीं क्लास इंग्लिश पढ़ रहा था इंग्लिश मीडियम में, अब बाप गुजर गया, इसकी खबर सुनी तो चौथे माले पे चढ़ा और ऊपर से खुदकुशी कर ली, ये मेरा बाप नहीं रहा तो मैं क्यों रहूँ, मैं मर जाऊँ। एक मुसीबत पर घर वालों के लिए दूसरी मुसीबत लाया। आप पूछ लो, पेपर में रोज आता है, एसएससी की एग्ज़ाम होती है तो तापी नदी पर देख लो आप, ये बाकायदा नेट मारते हैं। मैंने भरूच में तो देखी बाकायदा, भरूच नर्मदा पर नेट मारते, पुलिस खड़ी रहती, पुलिस खड़ी रहती, ये कोई बच्चा आत्महत्या ना करे। लड़के लड़कियां नापास होते तो आत्महत्या खुदकुशी करती। आप बुरा मत लगाए, मैं कुरान की सच्चाई और मदरसों की दीनी तालीम की बरकत समझाना चाह रहा हूँ। मैं कहीं दुनियावी तालीम का दुश्मन नहीं हूँ, मैंने खुद ने अंग्रेज़ी पढ़ाया बाकायदा। मैं आपको ये समझाना चाह रहा, आप दुनिया की कौमों को बतला सको, बेशक बोलो कि दीन की तालीम दुनियावी तालीम से बेशक बोलो बेहतरीन चीज़ है। अभी 15-20 दिन पहले की बात, ये बात पूरी कर लूँ उसके बाद मैं अपनी असली बात पर आता हूँ। अभी एग्ज़ाम हुई चंद दिनों पहले, चंद महीने हुए होंगे, तो अखबार में आया था, तो पुलिस खड़ी थी वहाँ, एक लड़की आई, जवान लड़की, सुनने जैसी बात, जवान लड़की आई, पुलिस ने कहा कि नापास हुई है, कहाँ नापास हुई, कहा अगर कोई एसएससी का गवर्नमेंट का बच्चा है, किसी ने एसएससी में कोई फेल हुआ, उन्हें आत्महत्या की, तो उसको पकड़ कर मारेंगे और जेल में डालेंगे। तो लड़की कह रही कि घबराओ नहीं, मैं एसएससी में नापास नहीं हूँ, 12वीं में नापास हुई हूँ। तो क्या तू तेरे माता जी का नाम लेकर कूद पर अंदर। अरे मतलब एसएससी वालों, हमको तो एसएससी का कहा गया, तू तेरे कूद अंदर, उसको छोड़ दिया, वो कूद गए अंदर। अभी आप लोग पेपर पढ़ रहे हैं, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, अल्लाह सुन रहा है। अभी किसी बच्चे को नापास होने का डर था तो उसने आत्महत्या कर ली, दो चार दिन पर ही अखबार में। आप समझो बात को, जिन इलाकों में सिर्फ दीनी तालीम है, जैसे बिहार, बंगाल, मध्य प्रदेश,
नेपाल, पड़ोस का मुल्क नेपाल, इधर बर्मा, कश्मीर, कन्याकुमारी, मध्य प्रदेश, इन इलाकों में हम जाते हैं तो वहाँ मदरसे पहले से हैं। उन मदरसों को हम पानी पिलाते, अब हमारे बयानों में ऐलान सुनते हैं। आज भी एक मदरसे का ऐलान है आसाम का, देख लो आप। तो उन मदरसों में जहाँ स्कूल नहीं थी, मैंने उन मदरसों में स्कूलें चालू करवाई, मदरसे ही की बिल्डिंग। आज अल्हम्दुलिल्लाह 2400 के करीब स्कूलें हमारे हाथ से ऑल इंडिया में शुरू हो गई। भाई ज़ोर से बोलो ना, कितनी स्कूल हैं? अभी 600 बाकी है, 3000 मकातिब हमारे चल रहे, अभी 600 स्कूल खोलना बाकी। ये उम्मत पैसा देगी तो वो भी शुरू हो जाएगा, धीमे धीमे हर साल होता ही रहता है। कोई दुश्मन नहीं है एजुकेशन का, मगर हमारा दुखड़ा ये है कि आज का मुसलमान सिर्फ एजुकेशन पर ध्यान देता है और बच्चों को दीनी तालीम से महरूम करता है, और फिर ये बच्चे हाथों से निकल जाते। अभी का किस्सा सुनाओ, अभी एक जगह एक लड़की की शादी हुई, मुसलमान लड़की, मगर उसको बिल्कुल दीन नहीं पढ़ाया था, और कितना पढ़ाया था वो भी बता दूं। रोज़ाना बाप इंग्लिश मीडियम में छोड़ने जाए, मगर दीन नहीं, कोई हाफिज जी को पकड़ लिया था, वो हाफिज जी जो है उनको कुरान के हरूफ सिखाते थे बस, इससे आगे कुछ नहीं। दीनी तालीम नहीं, तालीमुल इस्लाम नहीं, अल्लाह के रसूल नहीं, बेशती समर नहीं, बेशती जेवर नहीं। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि अगर कोई लड़का या लड़की शादी होने से पहले पहले हमारी किताब बेशती जेवर को मुकम्मल पढ़ ले, या माँ बाप इस बेशती जेवर को मुकम्मल करा देंगे फिर शादी कराएंगे, तो किसी मुफ्ती को कोई भी मैदान में फतवा पूछने की जरूरत पेश नहीं आई। ये बेशती जेवर के बारे में नहीं, मगर हमको पढ़ाना नहीं। अब उसको हंसने में निकाल लेंगे, मगर सही किस्सा कह रहा हूँ। यहाँ करीब में एक गाँव है किम चौरा है के कोसंबा के पास, लड़की की शादी कराई, धूमधाम से हो गई। उसके ससुर है ना, उनको चाय पीने की बहुत आदत थी, बहुत चाय पीते हैं, आधे आधे घंटे में या घंटे घंटे में चाय पीते हैं। तो 8-10 दिन तो उसने बनाई, मगर इस बच्ची की दीनी तरबियत नहीं हुई थी। हमारे मदरसों में पढ़ाया जाता है, बल्कि कुरान और हदीस का मुसल्लम मसला है कि जैसे सगे माँ बाप हैं, आपके ससुराली माँ बाप भी, ज़ोर से बेशक बोलो, आपके माँ बाप के बराबर। मसला लिखा है किताबों में, फिकह की किताबों में, कि अगर सास जवान हो और दामाद भी जवान हो तो दोनों के बीच में पर्दे का हुक्म नहीं। ये बात समझो, इस्लामी बात समझा रहा हूँ, ज़ोर से बोलो, दोनों के बीच में पर्दे का हुक्म, क्योंकि उसको माँ का दर्जा दिया है और माँ को कहा गया कि तेरे बेटे के बराबर। भाई बोलो ने, बेशक बात समझ में आ रही है। और बाप अगर जवान है और बहू भी जवान, यानी ससुर जवान है और बहू भी जवान है, तो जोर से बोलो, जोर से जवाब दो, दोनों के बीच में पर्दे का हुक्म नहीं। क्यों? दोनों बाप बेटी के बराबर। ये फिकह में मसला लिखा है। अब वो लड़की को कुछ समझाया नहीं था दीन क्या चीज है, वो कुरान के हरूफ सिर्फ पढ़ के गई थी। 10 दिन के बाद उसका पित्ता खराब हुआ वो लड़की का। उसने गुजराती में ससरेबाजी को क्या कहा, खबर है उनके? पापा आ हूँ नंडो लेने बैठा छो, उनके मट्टू टपेलू चढ़ाई जो ना, आखो दाड़ो उनके पार चाह पियाज करो अंदर थी, इनके आ हूँ नंडो लेने बैठा। वो किस्सा मैंने निमटाया बीच में होगा, वो बुड्ढा इतना गर्म हुआ कि ना घर में कार हमने हमना जर तलाक भी रह अमृतकार ने घर में थी हम, इनके शू समझे थे मैंने इनके टपेलू चढ़ावा बात कर। ये क्यों हुआ मालूम है आपको? आप हंसने में ना निकाल, ये दीन नहीं पढ़ाया कि ये बाप के बराबर है। अरे 100 मर्तबा भी चाय बनाने को कहे तो नेकी समझो, ये तेरे बाप के बराबर। फिर मैंने समझाया, वापस भेजा उसको। अभी जो है दो बच्चे हैं माशाल्लाह। एक बच्चे के बाद तलाक की बात आ गई, वो बड़े मियाँ के पास इतने बड़े तबेलों का मालिक है, वो 400-500 जानवर जो दादागिरी करता था। अरे मौल साहब अभी बने नए नए वे कई काम न चलावता न क्या था। ये क्यों हो रहा है? आप समझो बात को, आप हंसने में न निकालो। ये हमारी बच्चियां जो ईमान छोड़ रही है कॉलेज से, यूनिवर्सिटियों से, और सिर्फ कॉलेज यूनिवर्सिटियों से नहीं, वो लड़कियां जो जॉब करने जाती शहरों में, दुकानों पर, मॉलों पर, फैक्ट्रियों में, वहाँ भी बहुत बड़ा नुकसान हुआ है।
ये इसलिए कि आपने दीन नहीं पढ़ा है। आज से 40 साल पहले भी एकाध दो किस्से हुए हैं, मगर सुनो, जब इंसान साथ पढ़ेगा कॉलेज में, यूनिवर्सिटियों में या बाजारों में साथ काम करेंगे तो शैतान बहकाएगा। भाई जोर से ज़रा बोलो ना, बहकाएगा कि नहीं बहकाएगा? मगर पहले क्या होता था मालूम है? उन बच्चियों का ईमान मजबूत कराया था माँ बाप ने। पहले के माँ बाप मकतब लाजिम बच्चों को पढ़ाते थे, मार मार के पढ़ाते थे। और आज के माँ बाप कुछ नहीं, कोई हाफिज जी को ढूंढते साइड पे मिल जाए तो 15-20 मिनट आधा घंटा कुरान पढ़ाते, बात खत्म हो गई, सनद मिल गई। वो बच्चियाँ वो गैर मुस्लिम लड़कों को कहती थी कि तुम कलमा पढ़ो तो मैं तैयार हूँ तुम्हारे साथ। तो वो ईमान लाने का, दूसरों को ईमान में दाखिल करने का बेशक बोलो जरिया बनी थी, और आज ईमान छोड़ने का जरिया बन रही थी। यानी आप ये समझो एक फैशन समझ रखी। कल महाराष्ट्र सांगली शहर से फोन आया था तो कह रहे थे कि इतनी बला है यहाँ कॉलेज यूनिवर्सिटियों में। क्या मैंने कहा यहाँ बला नहीं, सारी दुनिया में यही बला है। भरूच शहर में 21 दिन में 13 लड़कियां गई ईमान में से हाथ धोया, अखबारों में आया, अखबारों में नाम के साथ। ये मैं दीन दुनिया के साथ दीन की ताकीद कर रहा हूं। ये जितने जवान बैठे हैं, आपको अल्लाह बेटों के साथ बेटियां भी देगा, कहीं ऐसा ना हो कि जन्नत के बजाय ये जहन्नम में डाल दे आप। हालांकि बेटों से ज्यादा फजीलत बेटियों की है, सही मुस्लिम की हदीस में है, जो मेराज की लंबी हदीस आई। आप सरासम मेराज शरीफ में तशरीफ ले जा रहे, एक जगह पर फरिश्तों को देखा, दो सफेद लिबास में खड़े हैं, दो मर्द और औरत खड़े हैं और दो लड़कियां खड़ी हैं, आपस में मुनाजरा चल रहा है, दलीलबाजी हो रही है। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और मिकाइल अलैहिस्सलाम साथ थे, तो आप सरासम ने पूछा ये जो मैं मंजर देख रहा हूँ सफेद लिबास में कौन है? कहा ये अल्लाह के फरिश्ते हैं। ये दो मर्द औरत कौन है? कहा ये माँ बाप है। ये बच्चियाँ कौन है? कहा इनकी बेटियाँ हैं। कहा क्या हो क्या रहा है? मेराज शरीफ में जा रहे हैं आप सरा। फरमाया अल्लाह के रसूल ये माँ बाप पर जहन्नम वाजिब हो गई है, मगर इन माँ बाप ने इन बच्चियों को वअल्लमहुन्न इनको दीन सिखलाया था और इनको अदब और सीरत सिखलाई थी। आज वो दलीलबाजी में फरिश्तों के सामने जीत गई और अल्लाह ने हुक्म दे दिया कि बच्चियां अपने माँ बाप को जन्नत में अपने साथ ले जाए। आप जहन्नम में जाने की तरफ जा रहे ने, फिर रोते हैं, फिर आपने ध्यान नहीं दिया कि इनको दीनी तालीम दे। आपको पढ़ाना है लड़कियों को, सारी दुनिया में कहता हूं, आपको भी कहता हूं, तो लड़कियों की कॉलेज में भेजो पर्दे के साथ, आप लेने जाओ आप छोड़ने जाओ तो शरीयत इजाजत दे। ये उलमा बैठे इनके सामने कह रहा हूं, अगर कोई मदरसा ऐसा हो, मदरसा सुन लो जहां लड़के और लड़कियां पढ़ रही हो, जवान एक एक दरसगाह और एक क्लास में बिठाकर कुरान और हदीस पढ़ाना भी हराम है। जोर से बोलो क्या है? जरा जोर से बोलो क्या है? हराम। दीन पढ़ाना एक क्लास में बिठाकर जवान लड़के और लड़कियों को, तो दुनियावी तालीम की अल्लाह आपको इजाजत दे दे। कॉलेजों में भेजो लड़कों के साथ लड़कियां भी जाए, लड़कियों के साथ लड़के भी जाए। अल्लाह ताला, बस ये चंद बातें जो मैंने कही ना, मदरसा और आप स्कूल में फर्क समझ गए होंगे, लिहाजा स्कूल भी पढ़ाओ, कोई मना नहीं कर रहा है, मगर जरा साथ साथ बोलो उसके साथ क्या पढ़ाना जरूरी है? जोर से बोलो दीन, जोर से बोलो दीन पढ़ाना जरूरी है, वरना ये बच्चे हाथों से निकल जाए। अल्लाह ताला हमें ये बात दिल में उतारने की तौफीक अता फरमाए। मैंने कुरान पाक की दो आयत शरीफा और एक हदीस पाक पढ़ी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सारी दुनिया के जिन्नात और सारी दुनिया के इंसान मिल जाएं, जो कब्रों में चले गए वो भी, जो अभी जिंदा है वो भी, जो कयामत तक आएंगे वो भी, तमाम एक जगह जमा हो जाएं और कुरान जैसी कोई किताब तैयार करना चाहे। अल्लाह कुरान में फरमा रहे हैं बेशक बोलो कयामत तक कुरान जैसी कोई किताब तैयार नहीं कर सकता।
वो अल्लाह का कलाम है, वो मालिक हकीकी है, वो रब्बुल आलमीन का कलाम। मगर हम और आप समझेंगे तो पता चलेगा। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि घरों में कोई गुजराती तफसीर रखो, अगर आप गुजराती जानते हैं, हिंदी जानते हैं तो हिंदी कुरान की तफसीर होनी चाहिए, इंग्लिश जानते हैं तो इंग्लिश में होनी चाहिए। ये करीब रांधेर में मौलाना सादिक साहब रहमतुल्लाह अलैह थे, मैंने तो उनको देखा नहीं, उनका बरसों पहले इंतकाल हो गया, उनकी गुजराती तफसीर रांधेर जाकर पूछो जामिया में अशरफिया में कि मौलाना सादिक रहमतुल्लाह अलैह कौन थे, उन्होंने जो कुरान की तफसीर लिखी थी वो कहीं मिलेगी? आप लोगों के लिए वो बहुत काम की चीज। अल्लाह करे कि किसी को तौफीक हो जाए कोई रांधेर जाकर पूछे। बहरहाल मैं ये अर्ज कर रहा था, कुरान की बड़ी इज्जत है, क्यों कि वो रब्बुल आलमीन का कलाम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। जरा ध्यान दो, तुम में बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखलाए। देखो सब में बेहतरीन कहा, बेहतरीन क्यों कहा? इंग्लिश वालों को नहीं कहा, साइंस वालों को नहीं कहा, ज्योमेट्री वालों को नहीं कहा, हिस्ट्री वालों को नहीं कहा, अलजिब्रा वालों को नहीं कहा। कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। कुरान में सीरत का बयान, कुरान में अदब का बयान है, कुरान में मसले मसाइल का बयान है, और कुरान में बेशक बोलो ज़ोर से अल्लाह के अहकाम। कुरान में ज़िंदगी गुजारने का पूरा तरीका बतलाया गया है, तो उसी को सीखने वाले को बेहतरीन कहा गया और उसी को सिखाने वाले को बेहतरीन कहा गया कि अल्लाह की नज़र में सबसे बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान को सीखते हैं और दूसरों को सिखाते हैं। और फिर कुरान कैसे सीखना है? तजवीद के साथ, जैसे इन तीन कारियों ने आपको सुनाया। अलीफ कहाँ से निकलता है? हमजा, ऐन, गैन, फा, खा, बड़ा काफ, छोटा काफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, या, ये सब हुरूफ कहाँ से निकलते हैं? ये आपको सीखना पड़ेगा, बहुत आसान काम। ये बड़ौदा जाता हूँ, बड़ौदा में रात के मदरसे चलते हैं बूढ़े लोगों के, औरतों के अलग मदरसे चलते हैं, बाकायदा कुरान तजवीद के साथ सीखते हैं। आखिरी ज़िंदगी में लोगों को शौक पैदा हुआ कि भाई अल्लाह पूछेगा तो हम क्या जवाब दें। हाफिज़े कुरान, जैसे हाफिज़ ज़करिया बिन हाफिज़, इतनी ज़्यादा फ़ज़ीलत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई और बयान फरमाई कि क़यामत के दिन हाफिज़े कुरान को कहा जाएगा, तू पढ़ता जा और चढ़ता जा और बोलो साथ साथ मेरे साथ जन्नत के दर्जात को ऊपर चढ़ता जा। कुरान की आयत को पढ़ता जाएगा और जन्नत के दर्जात को चढ़ता जा। इसलिए हदीस में है कि एक एक हाफिज कुरान 10-10 घर के अफराद को, जिन पर जहन्नम वाजिब हो गई होगी, उस हाफिज कुरान के जरिए अल्लाह उनकी कयामत के दिन बख्शिश करे। ये कोई छोटी मोटी चीज नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान को पढ़ो तजवीद के साथ, उसके मानी को समझते हुए पढ़ो। हदीस में दो सूरतों की मिसाल दी, सूरतुल बकरा थी व आल इमरान। हदीस में सूरह बकरा आल इमरान कब्र में भी आएगी, मैदान हशर में भी आएगी, ये असहाब ही उनके असहाब के लिए, यानी जो इसको तिलावत करेंगे सूरह बकरा को और सूरह आल इमरान को, ये सबसे सूरह फातिहा के बाद ये पहली दो सूरतें हैं। इन दो की मिसालें इसलिए दी है, उलमा फरमाते हैं कि कुरान पाक में सबसे ज़्यादा अल्लाह के हुक्म पहले सूरह बकरा में, 1100 से ज़्यादा अल्लाह के हुक्म सिर्फ सूरह बकरा में, उसके बाद सूरह आल इमरान में। तो फिर पूरे कुरान में कितने अल्लाह के हुक्म होंगे? इसलिए उसके सीखने सिखाने वाले की अल्लाह ताला ने बड़ी ताकीद फरमाई के और बड़ी फजीलत बयान फरमाई कि अल्लाह के नज़दीक बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए।
मगर आज हमको कुरान से वो मोहब्बत नहीं जितना हमको एजुकेशन से मोहब्बत, बल्कि कुरान सुन लो आपको नाराजगी होगी। कुरान में कहा गया है कि दुनियावी मामलात में भी कामयाब होना है तो दीन इख्तियार करो तो अल्लाह आपको दुनिया में भी कामयाब करे। कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे। जरा जोर से बेशक बोलो ना तो अल्लाह तुम्हें हर मैदान, ये शर्त है। आज इंग्लिश में बहुत बार एजुकेशन की मीटिंगों में जाता हूं, अभी मैं नापा जाकर आया, सरदार वल्लभ, अरे वल्लभ विद्यालय जो आनंद की हमारे गुजरात की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी समझी जाती, वहाँ के बड़े बड़े प्रोफेसर हजरात नापा आए थे। वहाँ से 10 किलोमीटर है, वहाँ नापा में भी 2-4 स्कूलें हैं, उसमें एसएससी में अच्छे हाफिज़े कुरान हुए, सब एसएससी पास हुए। तो उस पर एक प्रोग्राम रखा था, उसमें सब गैर मुस्लिम हजरात प्रोफेसर हजरात भी आए थे वली यूनिवर्सिटी से। मैं देख रहा हूँ कि सब रो रहे हैं, अपने प्रवचन में सब रो रहे, रोना ही नहीं, आंखों से रोना नहीं, एजुकेशन का रोना रो रहे थे कि आज हम लोग सब मैंने कहा जब तक अपने मालिक को राजी नहीं करोगे एजुकेशन में भी कभी कामयाब नहीं होगा। इन तंसुरुल्लाह, भाई जोर से बोलो यंसुरकुम, तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे बेशक बोलो तो अल्लाह तुम्हें हर मैदान में मदद करे। मार यहां खा रहे, जिसने पैदा किया है उसको साइड पर रखकर लोग आगे बढ़ना चाहते, दुनिया का मामला हो कि दीन का मामला हो, जब तक मैं और आप अल्लाह को राजी नहीं करेंगे कभी कामयाब नहीं होगी। कुरान पाक में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिक्र है, पूरी सूरह यूसुफ पढ़ जाओ। आज यहाँ के नौजवानों ने, मैं जब आया ना तो मुझे ये कहा कि आज पूरा बयान सूरह यूसुफ पर कर लो। मैंने कहा भाई पूरा बयान तो सूरह यूसुफ पर कैसे होगा, तो बच्चा हाफिज़ कुरान हुआ है तो कुरान की मजलिस चल रही है। मैंने कहा ठीक है, अगर उससे मुनासबत कोई चीज़ आ गई तो कह देंगे। हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुनियावी मामलात में भी बड़े बड़े इम्तिहान आता है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दो वालदा थी, पहली वालदा से 11 भाई थे, उसके इंतकाल के बाद आपने अल्लाह का हुक्म हुआ कि आप उसकी एक बहन उसी से शादी कर लो, उनके वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बात कर रहा हूं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की पहली बीवी का इंतकाल हुआ 11 लड़कों के बाद, दूसरी शादी मरहुमा की बहन से हुई तो अल्लाह ने दो बेटे अता फरमाए, यूसुफ और बिन्यामीन। यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत खूबसूरत, मुसलमानों इतने खूबसूरत थे कि रात के अंधेरों में मिस्र से लेकर कनान, पैलेस्टाइन जहां मस्जिद अक्सा है वो पूरा इलाका, वहां तक काफले तिजारत के अंधेरों में, अंधेरे हो जाते थे तो काफले रोक देते थे ऊंट गाड़ियां, जैसे हमारे जमाने में, एक जमाने में 50 साल पहले यहां बैलगाड़ियां ज्यादा चलती थी, तो ऊंट गाड़ियां जो काफले चलते थे वो अंधेरों की वजह से रुक जाते थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने दौरे हुकूमत में उन काफलों से कहते थे कि अगर आपको आगे बढ़ना है, रातों रात ज़रूरी है, तो मैं आगे चलता हूँ आप पीछे चलो, गाड़ियों का फोकस कोई चीज़ नहीं, रास्तों के अंधेरे मुसलमानों उजालों में बदल जाते थे और यूसुफ अलैहिस्सलाम उन काफलों को मंजिल पर पहुँचाते, उनके चेहरे की खूबसूरती का फोकस पड़ता था रोडों पर, जमीनों पर, और रास्ते, रास्तों के अंधेरे उजालों में बदल जाते, रोशनियां पड़ती थी, अल्लाह ने इतनी खूबसूरती अता फरमाई। अब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम इस बच्चे को उठा उठा कर फिरते थे तो बड़े भाइयों को हसद हुआ, पहली मां के जो 11 भाई थे, अल्लाह ताला हसद से हमारी सबकी हिफाजत फरमाए। हसद हदीस में आता है ऐसी खतरनाक बीमारी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जैसे आग लकड़ी को खा जाता है
हसद की बीमारी अगर किसी मुसलमान में है, मर्द में या औरत में है, तो तुम्हारी नेकियों को खा जाएगी, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। ऑटोमेटिक नेकियां मिट जाती है अगर हसद की बीमारी होती। हसद कहते हैं किसी की अच्छाई देखकर जलना, और ये जलना कि अल्लाह उसकी नेमत उससे छीन ले और मुझे दे दे, ये हराम है। और रश्क करना जायज है, रश्क करना कि अल्लाह वो नेमत जो आपने उसे अता फरमाई मुझे भी अता फरमा, ये हलाल है, ये जायज। मेरे अर्ज करने का मंशा ये है कि भाइयों ने हसद किया, वालिद याकूब अलैहिस्सलाम से कहा हम दौड़ लगाने जाते हैं, आज हमें हमारे साथ छोटे भैया हजरत यूसुफ को भी हमारे साथ इजाज़त दे दो। वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का दिल बहुत साफ था, अल्लाह के नबी के इजाज़त दे दी और कहा कि हम दौड़ लगाएंगे, बस दौड़ करने जा रहे हैं। मगर उनको हसद था, और कनान के कुएं में जाकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाल दिया। देखो इम्तिहान आया। बात वहीं से चल रही है, मदरसों में और स्कूलों में फर्क, दीन और दुनिया की तालीम में फर्क। हजरत यूसुफ अला नबी अलैहिस्सलाम पर बचपन से परीक्षाएं हुई, इम्तिहान हुए, आजमाइश हुई, कुएं में फेंक दिया, डाल दिया। बड़े भाई को रहम आया, उन्होंने मना भी किया, मगर ये भाई लोग नहीं माने। पहले तो बात आई थी कत्ल करने की, नऊज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। मगर कुएं में डाल दिया। अल्लाह ने, ध्यान से सुनो, हदीस में है, उसी सेकंड में सातवें आसमान के ऊपर से, बुखारी शरीफ की हदीस में हर दो आसमान के बीच में 500 बरस की मुसाफरी है। पूरा मजमा जोर से बोलो, ये हदीस आपको याद रखना, हर दो आसमान के बीच में कितने साल की मुसाफरी, 500 बरस की, और जमीन से लेकर पहले आसमान तक भी हदीस में 500 बरस की मुसाफरी, 500 बरस कह रहा हूं, 500 दिन नहीं, 500 घंटे नहीं। नबी साइंस वाले तो पहले आसमान पे ही फांफे मार रहे हैं, ने सूरज चांद तो बहुत नीचे है, हम लोग समझते हैं कि अंदर है, सूरज चांद की बाउंड्री तो बहुत नीचे। सूरज और चांद की वजह से अल्लाह ने आसमान को खूबसूरत बनाया, मगर उसकी बाउंड्री बिल्कुल नीचे है। तो पहले आसमान पर साइंस वाले फांफे मार रहे हैं, तो ये सातवें आसमान के ऊपर जन्नत अल्लाह ने बनाई, वो हमको जो पहले ही में फांफे मार रहे हैं, तो सातवें में कैसे ले जाए? ले जाएगा, बेशक बोलो, और इंशाल्लाह जोर से बोलो, अल्लाह का दीन ले जाएगा अपने फजलों कर। ये होगा, साइंस से भी आगे अल्लाह का दीन है, ये आपको जन्नत में ले जाए। जिब्रील अलैहिस्सलाम को सातवें आसमान के ऊपर से कहा, जिब्रील उड़ के जाओ नीचे, जल्दी से दौड़ो, उड़ो। फरिश्तों के पर होते हैं, कमा यली कुबिशानी, जैसे भी अल्लाह ने उनको पर दिए। कुरान पाक में है, किसी फरिश्ते को दो पर दिए, किसी को तीन दिए, और जिब्रील अलैहिस्सलाम को बुखारी की हदीस में 600 पर अता फरमाए अल्लाह ने। भाई जोर से बोलो, कितने? 600 पर दिए। मुलाकात अनकरीब होगी अब हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से, इंशाल्लाह। बोलो ना, क्यों इंशाल्लाह? इसलिए कि कयामत बहुत करीब है। अभी कोई पाकिस्तान के मौलाना का बयान आया है, मैं तो 40-50 बरस का अंदाज़ा बता रहा हूँ, वो तो कह रहे 15 बरस में सब साफ होने वाला है, 15 ही बरस। अब वो मौल साहब को गालियाँ दियो आप। मैं भेजूंगा उसको बराबर पास करना, वो भी कुरान हदीस के हवाले दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि बहुत मुश्किल से 15 बरस बाकी, वो उनका अंदाजा है। जैसे साइंस वाले कह रहे हैं, साइंस वाले तो 2050 का ऐलान कर रहे हैं, 23 चल रही है, 23 के बाद 2025, ने दूसरे 25, 27 बरस। साइंस वाले तो यूं कह रहे हैं कि 50 में कयामत ना आए तो हमको लटका देना फांसी पर। खैर ये तो दूसरी बात। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को
जिब्रील अलैहिस्सलाम उड़कर आए हैं, आप सातों आसमान, हर आसमान के बीच में 500 बरस की मुसाफरी, जिब्रील अमीन की उड़ान तो देखो, उनकी परवाज तो देखो। मुसलमानों, इधर भाइयों ने हाथ में से छोड़ा, मुश्किल से 7 से 8 फीट वो कुआं होगा, आज भी उसको जाके देखो आप, कुछ अंदर मिट्टी गई होगी, पत्थर गए होंगे, वो कुआं आज भी सलामत। तो बहुत बहुत अंदाजा आप लगाओ तो 10 फीट मान लो, थोड़ा सा ज्यादा ने 100 फीट भी मानो तो मुसाफरी तो देखो आप। अल्लाह ने इतनी तेजी से उनको भेजा और ऐसी उड़ान भरी है जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कदम मुबारक को पानी लगने नहीं पाया, उससे पहले ऊपर उठाया। इतनी तेज उड़ान है, अल्लाह के फरिश्ते, अल्लाह की पुलिस है। आज की जुबान में मैं समझा रहा हूं ना, हमारे यहां जो पुलिस है, हमारी पुलिस ये भी हमारी तरह इंसान है भाई, बोलो ना, इंसान है कि नहीं? वो तो फरिश्ते, अल्लाह की पुलिस है, वो अल्लाह की नाफरमानी कभी नहीं करते। इधर से काफले चलते थे तिजारत के, वो कहीं गए पानी भरने के लिए कि देखो जाओ भाई खाना पकाना है, तो कोई लकड़ी काटने, लकड़ी लेने के लिए गया, कोई आटा लेने के लिए गया, तो किसी को भेजा कि भाई जाओ आप पानी भर के आओ। जो पानी भरने गए ओ तो देखा कि अंदर कोई बच्चा और रात का अंधेरा, खाना रात के वक्त पका रहे, बच्चा जैसे जैसे ऊपर आता इतनी रोशनी फैलकर बाहर जमीन पर पड़ रही थी, और जैसे वो डोल में हजरत यूसुफ अली सलाम निकले, छोटे से बच्चे, छोटे से बच्चे, अभी चलना सीखा था। मुसलमानों, इतनी खूबसूरती के काफले वाले अनकरीब अतराब में से देखने की, रोशनी किस चीज की है जहां अंधेरा ही अंधेरा है। उस जमाने में लाइटें नहीं थी, भाइयों ने तो डाल दिया कुओं में, काफले वालों ने पानी की तलाश में गए, उनकी डोल में बच्चा निकला। अब इन्होंने बेचने का ऐलान किया कि इतना खूबसूरत बच्चा, मैं यश्तरी हाजल गुलाम, इस बच्चे को कौन खरीदेगा, ऐलान हो रहा है। वो भाई जिन्होंने कुएं में डाला था ना, उनको पता चल गया, उन्होंने कहा कि तो हमारा भाई हमको दे दो। उनको चाहिए नहीं था यूसुफ अलैहिस्सलाम, उनको तो यह था कि शायद पानी में डूबकर बच्चा मर गया, वालिद साहब के पास पहुंचे रोते हुए, झूठा रोना रो रहे, एक बकरी के बच्चे को जबा किया जंगल में से, बकरी के बच्चे को, और उसका खून यूसुफ अलैहिस्सलाम के कुर्ते के ऊपर डाल दिया, यूसुफ अलैहिस्सलाम के कुर्ते पर, और वालिद के पास ले गए कि हम तो दौड़ लगा रहे थे, यूसुफ को अपने सामान के पास रखा था और वो भेड़िया आया, जंगल का शेर, जैसे आपके इलाकों में डीपड़े फिरते हैं ना, ऐसे भेड़िया वो आया और यूसुफ को खा गया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कुर्ता पूरा खोल कर देखा, क्या या वाह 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 वाह, क्या भेड़िया बड़ा होशियार था, मेरे यूसुफ को खा गया ना, कपड़े पर कहीं फटन भी नहीं है, फटा भी नहीं कुर्ता, कुर्ता तो जैसा है वैसा ही, क्या हो, बड़ा होशियार, बड़ा भेड़िया बहुत होशियार था, इस तरह बच्चे को खा गया कि कहीं दांत का निशान भी नहीं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम समझ गए, मगर अल्लाह के नबी थे, अल्लाहुल सबरुन जमील, अल्लाहुल मुस्तान वाला मा तसिफून। बुखारी की रिवायत में हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला पर तोहमत लगाई थी, बड़ा लंबा किस्सा है। तो हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी सफाई पेश कर रही थी, तो फरमाया, अल्लाह के रसूल, आप मुझे जिन लोगों ने मेरे ऊपर तोहमत लगाई है, अल्लाह के रसूल, मैं वही बात कह रहा हूँ जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद ने अल्लाह से और उनके उनके बेटों से कहा था, फसबरुन जमील वल्लाहु मुस्तान अला मा तसिफून। मेरे लिए बेहतरीन सब्र का दामन है कि ये तोहमत लगाने वाले तोहमत लगाएं, अल्लाह मेरा मददगार है। चुनांचे कुरान पाक में पूरी सूरत नाजिल हुई और हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला को तोहमत से दूर बतलाया कि तोहमत लगाने वाले गुनहगार है, हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला गुनहगार नहीं। बहरहाल मुसलमानों, अर्ज करने का मंशा ये है, फिर वो भाइयों ने सेटिंग कर लिया, जो बड़े भाई जिन्होंने कुएं में डाला था ना, काफले वालों से सेटिंग कर लिया कि चलो एक काम करो, ये बच्चा आप ले लो और इतने पैसे दे दो। 11 भाई थे ना, तो 11 दो 22, 22 रुपये में सौदा भी कर लिया,
दो दो दीनार, ज़रा ज़ोर से बोलो ना भाई, कितने कितने भाई थे बोलो, ग्यारह, ग्यारह दो बाईस, तकसीम हो गए, पैसे ले ली। और उन्होंने जाकर मिस्र के बाज़ार में आवाज़ लगाई, मिस्र का बाज़ार मशहूर बाज़ार उस ज़माने से, आज भी मिस्र का बाज़ार दुनिया भर में मशहूर। मैं तो उम्रा करने वाले, हज करने वालों को कहा करता हूँ कि जाओ तो इस रास्ते से जाया करो, वीज़ा ले लिया करो, वीज़ा मिस्र का आराम से मिल जाता, मिस्र देखो, जहाँ से फिरौन ने खुदाई का दावा किया, बड़े बड़े नबी आए उस सरजमीन पर, बड़े बड़े अंबिया कलामसलाम, मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के बाद कुरान में अगर अल्लाह ने किसी मुल्क को ज़्यादा जगह दी है, छः छः मरतबा तकरीबन कुरान पाक में मिस्र का जिक्र है, एह भी तू मिस्रन, एह भी तू मिस्रन, नबियों का मरकज रहा। हजरत सहाबे किराम की 40 मजारात एक साथ काहिरा शहर में मौजूद है, 40 मजारात एक साथ। हजरत आमिर इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हु का मजार वहां, ये यूसुफ अलैहिस्सलाम यहां मिस्र में थे, वालिद कनान में थे, मगर कभी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का दीन नहीं छोड़ा। इतने में बाजार से बादशाह सलामत का निकलना, वाजी जमी से रखा, उसने कहा कि बच्चा बेच रहा है कोई, और बड़ा खूबसूरत बच्चा है। कहा क्या भाव है, किस तरह देंगे आप? कहा ये बच्चे का जो वजन है इसका सोना दे दो। बादशाह से कहा, बादशाह के पास सोना क्या कम, जुलेखा उनकी बीवी थी, ओ उसके वजन से सोना मिल गया, इन्होंने बेच डाला। बादशाह के महल में गए, बादशाह के महल में बचपन से लेकर जवान हुए, अंदर दासियां और बांदियां काम करती थी अजीज मिस्र के, तोहमत लगी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर जवानी में, अल्लाह ने उस तोहमत से भी दूर कर दिया। जिस जुलेखा ने बड़ा किया था, जब ये बालिग हो गए तो इन्हीं पर तोहमत डाली, हालांकि गुनहगार जुलेखा थी, और गवाही दी जो उस महल का बड़ा आदमी था, जो जज की हैसियत से साबित हुआ, उसने गवाही दी कि कुर्ता आगे से फटा है कि कुर्ता पीछे से फटा है, ये देखो। कोई बच्चे की गवाही नहीं थी, बस तफसीरों में बच्चे का लिखा है, मगर वो कोई तहकीकी बात नहीं। मैंने जलालैन शरीफ की शरह लिखी है, तसहीहुल कलमैन अला तफसीरिल जलालैन, उसमें तहकीक के साथ ये लिखा है कि जो दलील दी है वो कोई बच्चे ने नहीं दी है। अल्लाह ताला तो बच्चे को माँ के पेट में भी बेशक बोलो ज़ोर से बुलवाने की ताकत रखता है, मगर यहाँ बच्चे की बोल नहीं, वो तो कोई दलील देने वाला, दलील देने वाला अकलमंद होता है, कोई बालिग मर्द था, उलमा ने लिखा है वो जज की हैसियत से रखता था, कोई जज था जो दलील कर रहा था कि कुर्ता आगे से फटा या पीछे से फटा, पीछे से फटा तो समझो कि जुलेखा का कसूर, आगे से फटाया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम का कसूर, देखा गया तो पीछे से फटा था, वो पीछे दौड़ी थी और उसमें फट गया था, लिहाजा वो कसूरवार ठहरी। तो अभी बादशाह की इज्जत बचाने के लिए जेल का फैसला दे दिया, इम्तिहान। आज हम लोग क्या करते हैं, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के दीन के खातिर जेल में, तोहमत लगी, हालांकि जेल में जाना चाहिए जुलेखा को, मगर उल्टा हुआ। इसको कहते हैं तकदीर, ज़रा ज़ोर से बोलो भाई, इसको कहते हैं, हर अच्छी और बुरी चीज़ पर बेशक बोलो हमारा ईमान है। अल्लाह ताला बुरी तकदीर से हिफाजत फरमाए। हज़रत मौलाना कलीम साहब सिद्दीकी, देखो आप जेल में जाकर आए 500 से ऊपर दिन, और अल्लाह का शुक्र है वो तकदीर में लिखा था, मगर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कई लोग वहाँ भी ईमान में दाखिल हो गए। बिल्कुल तहकीकी बात कह रहा हूं, खाली खाली बात नहीं। यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में गए, वहां भी अल्लाह का दीन नहीं छोड़ा, जो गैर मुस्लिम अंदर थे उनको ईमान की दावत दे रहे। अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार,
उनसे कहा कि तुम अलग अलग खुदाओं की इबादत करते हो, पूजा पाठ करते हो, तो बहुत सारे खुदा अच्छे हैं या एक अल्लाह जो सारी कायनात का मालिक है, कहार है, वाहिद है, अकेला है, तने तनहा है और ज़बरदस्त। चुनांचे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हाथ पर भी लोग जेल में ईमान लाए, उनमें दो कैदी आए थे अपने अपने गुनाह की वजह से, बादशाह को जहर पिलाने के मामले में वो जेल में आए थे अजीज मिस्र, ये लोग कैद में आए थे, इनको भी ईमान की दावत दी। हजरत उनमें से एक आदमी ने ख्वाब देखा था, तो वो ख्वाब की ताबीर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बतलाए उनको, और उनमें से एक को कहा कि तू कैद से छूट जाएगा। और एक को फांसी लगी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब की ताबीर बतलाई थी। वक्त बहुत कम है इसलिए मैं समेट रहा हूं। एक को कहा कि तू छूट जाएगा, और दूसरे को कहा, भाई जोर से बोला, तुझे क्या लग जाएगी? फांसी लग जाए। चुनांचे उसको फांसी लगी, पहले से बतला दिया था ख्वाब की ताबीर, और वो छूट गया। मगर छूटने से पहले हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से एक छोटी सी चूक हो गई, छूटने वाले के कान में यूं कहा कि बादशाह सलामत के पास तू जाएगा, वापस उसकी खिदमत में लग जाएगा, तो अजीज मिस्र के कान में कहना कि वो बेकसूर यूसुफ को जेल में क्यों डाल रखा। बस ये छोटी सी चूक हो गई, इसको उलमा गुनाह में शामिल नहीं करते। इंसानी तकाजे से जो चूक हो जाती है, गुजराती में कहावत है, इंसान मात्र भूलने पात्र, वो छोटी सी चूक हो गई, नहीं कहना चाहिए उसको कह दिया, अल्लाह ताला नाराज हो गए और 7 साल और जेल में रहना पड़ा, 7 बरस। वो बाहर निकल गया, अल्लाह ने उस पर शैतान मुसल्लत किया, फंसाहु शैतान ذِكْرَ رَبِّهِ فَلَفِذَ فِي السِّجْنِ بِضْعَ سِنِينَ, वो कहना ही भूल गया बादशाह। भाई सब मिलकर जोर से बोलो, शैतान किसने मुसल्लत किया? अल्लाह ने उसको बुला दिया, वो बादशाह को कहना ही भूल गया। अल्लाह ताला ने फरमाया हदीस में, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम अगर उस आदमी को न कहते जो जेल से छूट रहा था, बादशाह पर जो कहलवाया था कि फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेकसूर क्यों जेल में डाल रखा, अगर ये बादशाह पर न कहलवाते और हदीस में अल्लाह से कहते तो 7 साल पहले छूट जाते। ये हदीस से इस्तदलाल करते उलमा ने लिखा है कि मुसलमान को हमेशा, जोर से बोलो, किससे मांगना चाहिए? अल्लाह से। हदीस में चप्पल की पट्टी टूट जाए तो भी अल्लाह से मांगो, घर में नमक का टुकड़ा भी ना हो तो भी अल्लाह से मांगो। और किसी से मांगने की जरूरत पड़े कभी, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, तो कर्ज ले आदमी, मगर देने की नीयत रखे। अच्छे अच्छे दीनदार फंसे हुए, किसी के पास से पैसे ले जाए उसी दिन कसम पहले से ही खा लेते हैं कि कयामत तक देने का ही नहीं इसको, फिर कयामत के दिन जवाब कौन देगा? किसी का एक पैसा खाकर तो देखो पता चलेगा, दमड़ी और चमड़ी दोनों उतार लेंगे कयामत के दिन। जब तक किसी का हक वापस नहीं करेंगे, आपकी नेकियां, नमाजें, रोजे सब बेकार हो जाए, वो बाद में सवाब उसका मिलेगा, मगर जब तक उसका हक अदायगी नहीं होगी जन्नत में नहीं पहुँच पाओगे। अब सरासम के ज़माने में एक मुसलमान का इंतकाल हुआ, बहुत दीनदार आदमी थे। अभी मीनारा मस्जिद से जो लाइव हर सोमवार को बयान होता है, अभी भी ये लाइव हो रहा है, देख लो आप, पूरी दुनिया में लोग सुनते हैं। इधर ये जो मलेशिया, इंडोनेशिया,
फिर इधर ऑस्ट्रेलिया, फिजी, ये लोग कल सुबह सुनेंगे, अभी उनके यहाँ हमसे 4 घंटे आगे चल रहे हैं। इधर इधर इंग्लैंड, कनाडा, अमेरिका, अफ्रीका के सारे ममालिक में लोग सुन रहे हैं, दुबई, अमारात, सब जगह मैसेजेस आएंगे भी मेरे ऊपर। उस दिन हदीस आई थी, एक आप सरासम के ज़माने में मुसलमान का इंतकाल हुआ तो आप सरासम पर वही आई, जिब्रील अलैहिस्सलाम कहा कि अल्लाह के रसूल, फलां आदमी का इंतकाल हुआ था, उनको जन्नत के दरवाजे पर रोक लिया गया है, उनकी रूह को जन्नत में जाने नहीं दिया है, नाम लेकर वही आई। अब सासम ने पूछा कि ये उस खानदान को कई आदमी है यहाँ, पर मैं अल्लाह के रसूल यहाँ नहीं, इस वक्त तलाश किया या उनके घर वालों को कह दो कि उनकी नीयत थी, 10 दीनार किसी से उधार लिए थे, नीयत थी मगर देने नहीं पाए, उससे पहले इंतकाल हो गया। उनके घर वालों ने फौरन उस आदमी को 10 दीनार दे दिए, दूसरी बार वही के जरिए अल्लाह ने बताया कि हमने उनको जन्नत में दाखिल कर दिया। के पैसे खाना, जमीन दबाना, भाई बहनों का हक मारना, ये मुफ्ती लोगों को अल्लाह ने ऐसे ही पैदा किया, सब बंजर जमीन है क्या हुआ, ऐसे ही पैदा हुए हैं मुफ्ती लोग, दारुल इफ्ता लेकर बैठे हैं, आप हलाल और हराम सब आपको उनको पूछना पड़ेगा। इसके छोटा मोटा काम कर रहे हैं, एक एक महीने में 1000-1000 से ज़्यादा मसाइल मदरसों में आ रहे, मसले पूछे जाते हैं कि भाई ये जायज़ है ना जायज़, विरासत में किसको कितना मिलेगा, लोग खा जाते हैं बाकायदा, बहन पढ़ी लिखी है तो बहन खा जाती, कितनी जगह बहन खा जाती भाई का क्योंकि वो पढ़ी लिखी है, और कितनी जगह भाई खा जाते बहन को नहीं देते। ये मीनारा मस्जिद में इलाज के लिए बैठता हूँ, लोग देसी दवाओं के लिए, तावीज़ात वगैरह के लिए आते हैं, 100 से ऊपर आदमी आते हैं हर हफ्ते में। अभी एक बहन आई थी तो मैंने कहा ऐसे नहीं देंगे, तू यहाँ मेरे सामने रोती क्या करेंगे, मैंने कहा मुफ्ती और आंधेर जामिया हुसैनिया में जा, नशरफिया में फतवा लिख कि हम माँ बाप के इतने भाई बहन हैं और इतनी प्रॉपर्टी है और आज के हिसाब से इतनी इतनी कीमत लगती है तो बहन का कितना हिस्सा लगेगा। मैंने कहा वो फतवा जवाब दे फिर मुझे ला, मैं उसकी कॉपी करके तेरे सब भाइयों को भी पहुंचाता हूँ, ना गांव के ना वहाँ के जिम्मेदारों को भी पहुंचाता। अभी एक लड़की को मैंने 1.5 करोड़ रुपये दिलवाए मुफ्तियों को फतवा पूछ के, भाई लोग 1.5 करोड़ खा जा रहे थे, ज़रा ज़ोर से बोलो ना भाई कितने करोड़, 1.5 करोड़ रुपये मैंने दिलवाए, वो अल्लाह ताला ने दिलवाए, मैं जरिया बन गया, मुझे नेकी मिल जाए। वो खाने की बात कर रहे थे और ये जो बड़ी बड़ी दाढ़ी वाले दीनदार लोग ने, ये जहाँ बुज़ुर्गों के पास बैठते थे ना, उन बुज़ुर्गों के नाम भी मैंने पोस्ट किया कि ये तुम्हारी खिदमत करते हैं, ये देखो बहन का हक खा रहे। 1.5 करोड़ रुपया मैंने दिलवाया, मैंने कहा जा अभी ये वो गई होगी, अब जवाब आएगा जब मैं वहाँ भेज दूंगा उसके भाइयों तक कि भाई तुम्हारी बहन आई थी, डरने का कुछ भी नहीं, हमने मसला पूछा जो शरीयत है, हम तो मौलवी आदमी, हम तो लोगों को बताएंगे ये है हलाल है हलाल, बता दो। बहरहाल हराम खाना, हराम तो दूर की बात, हदीस में आता है शक वाला लुकमा भी न खाओ वरना तुम्हारे हलाल खून को बर्बाद कर दे। और उसके बाद क्या होगा हमें और आपको अंदाज़, अल्लाह नेक आमाल की तौफीक छीन ले। बहरहाल मुसलमानों, यूसुफ अलैहिस्सलाम को 7 बरस ज्यादा जेल में रहना, बादशाह भूल गए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को हमने बेकसूर जेल में डाला, अब खुद बादशाह ने ख्वाब देखा 7 गायें दुबली पतली ने, 7 गायें मोटी ताजी जो वो दूसरी गायों को खा रही, और बालीन देखी, बालीन, बालीन हमारे यहां कहते हैं कंठी जिसमें गेहूं के दाने और जवार और बाजरे के दाने होते हैं, उसको उर्दू में बाली कहते हैं, भाई गुजराती में क्या कहते हैं, कंठी बोलते हैं ना, हाँ वो देखी ख्वाब में। बादशाह ने सोचा कि यार ये अजीब ख्वाब देखा हमने, ये गायों का ने बालीन का। उसने अपने वजीरों से मशवरा किया, वो वजीरों में एक वो बैठा था जो जेल से छूट कर गया था, और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसकी ख्वाब की ताबीर बतलाई थी कि तू छूट जाएगा
दलील के जरिए जज तुझे छोड़ देगा, मगर तू जब छूट कर जाए तो बादशाह के कान में कहना कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेकसूर क्यों जेल में डाल रखा है। वो भी उस मजलिस में बादशाह का ख्वाब बयान कर रहा था, जोर से बोलो भाई, वो भी उस मजलिस में बैठा हुआ, उसको याद आया कि ख्वाब की ताबीर तो यूसुफ अलैहिस्सलाम जो जेल में वही बतला सकते। अभी भी मुसीबत पर मुसीबत आई, जेल बढ़ती जा रही है, मगर अल्लाह के दीन को नहीं छोड़ा। आज हम लोग एजुकेशन में कामयाब होना चाहते हैं, अल्लाह के दीन को छोड़ कर जुमा जुमा नमाज पढ़ते, ईद की नमाज में समझते हैं कि सबसे बड़ा डॉक्टर मैं ही बन जाऊं। कभी कभी बन भी गए ना तो समझ लो ढील छोड़ी अल्लाह ने, रस्सी को ढील दिया। जब तक दुनिया के साथ दीन नहीं होगा, आपकी जिंदगी में कभी सुकून नहीं आएगा। पैसे तो बिजनेस से भी मिलते हैं, खेती बाड़ी से भी मिलते हैं, तालीम होनी चाहिए, तालीम का कोई इनकार नहीं कर रहा, मगर आप अल्लाह का दीन छोड़कर बात कर रहे, उसका दुखड़ा आया हमें और कोई चीज़। उम्मत को इसलिए मार पड़ रही, इराक देखो, ईरान देखो, सऊदी अरब देखो, कहीं भी जाकर देखो, उम्मत के हालात जो खराब है ना, सब ने दीन छोड़ा है, मगर कोई दुनिया के साथ दीन की बातें नहीं करती। मैं तो ऐसी तकरीर करता ही नहीं हूं कि कोई तारीफ करे। अभी मैं खाली खाली एजुकेशन की तारीफ करूं, आप में सब वाहवा करेंगे कि मौलाना एजुकेशन की तारीफ कर। एजुकेशन की तारीफ करता हूं, मगर उसके साथ साथ जोर से दोबारा बोलो, क्या जरूरी है? दीन जरूरी है, नहीं तो अल्लाह के यहाँ क्या जवाब दो? अब तो कयामत बहुत करीब आ गई। हजरत यूसुफ अला नबीन अलैहिस्सलाम को बादशाह को याद आया तो कासिद को भेजा कि जा तू जाओ मेरे ख्वाब की ताबीर पूछ। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब की ताबीर बताई कि सात जो गायें मोटी ताजी और गाय दुबली पतली देखी, और वो बालिन और कंठियां देखी सूखी और ताजी, उसका मतलब ये कि तुम्हारी हुकूमत में 7 बरस बहुत बारिश होगी और बहुत गल्ला और अनाज पकेगा और मुल्क खुशहाल हो जाएगा, सबको गल्ला अनाज तकसीम मिलेगा, और 7 बरस के बाद खुश्क साली आएगी, दुष्काल पड़ेगा, दुकाल पड़ेगा, और एक कतरा बारिश नहीं होगा। तो जो गल्ला ज्यादा पकेगा उसको 7 साल तक संभालना, वरना लोग भूखे मर जाए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब की ताबीर बतला, कंठियों की ताबीर भी वही थी। बादशाह को लाइट है, ओहो, बिला कसूर के हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में डाला। जेल से छूट कर आए, बादशाह सलामत ने कहा कि छोड़ दो इनको। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब तक पूरे मुल्क में ऐलान न करोगे कि तुम्हारी बीवी जुलेखा का कसूर था, यूसुफ अलैहिस्सलाम का कोई कसूर नहीं, वहां तक बाहर नहीं निकलूंगा। चुनांचे ऐसा ऐलान हुआ। उसके बाद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बाहर आए जेल से, और अब जो है बादशाह ने खजांची के ओहदे पर बिठा दिया, मनी पावर उनके हाथ में दे दी, मनी पावर, पैसों का पावर, खजांची जिसे कहा जाता है, बैतुल माल इनके हाथ में दे दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम को नायब वदा प्रधान का ओहदा दे रहे थे तो मना किया कि मुझे वजीर आजम का ओहदा नहीं चाहिए, मुझे ये ओहदा दो, मैं इससे अल्लाह के माल की हिफाजत करूंगा, ये कौम का उम्मत की अमानत, और मुझे दिल में अल्लाह का डर है। चुनांचे वो किया। उसके बाद अजीज मिस्र का इंतकाल हो जाता है तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बनना पड़ा अल्लाह के हुक्म पर वजीर आजम, प्रधानमंत्री। अजीज मिस्र का इंतकाल हो गया, और जिस औरत ने तोहमत लगाई थी, अब अल्लाह का हुक्म आया कि जुलेखा से आप निकाह करो। वही जुलेखा जो तोहमत लगा रही थी चंद सालों के बाद, 7 बरस हुए होंगे ज्यादा, इसके बाद अजीज मिस्र का इंतकाल हो जाता है और अल्लाह का हुक्म आया कि आप इनसे निकाह करो। चुनांचे निकाह हो गया। जुलेखा ने एक दिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से फरमा, यूसुफ अलैहिस्सलाम और दोनों में बातचीत हो रही थी निकाह के बाद, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक बार पूछा कि जुलेखा, एक ज़माने में तू मेरे ऊपर पीछे पड़ी थी और तू तोहमत लगा रही थी, तेरी वजह से मुझे जेल में जाना पड़ा, अब वो मोहब्बत की अदाएं क्यों नज़र नहीं आती जो पहले तू तेरे महल में देख रहा था? क्या जवाब दिया जुलेखा ने, ईमान की चाशनी देखो।
दुनिया के हालात तो नबियों पर भी आए। सहाबाए किराम, कितने सहाबाए किराम जेल गए। देश को आजाद करने में 52,000 उलमा को दरख्तों पे लटका के गोलियां मार दी थी, मगर एक ही जबान पर था, देश आजाद करो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर। क्या तुम यहां से ब्रिटिश एम्पायर यहां से जाओगे तो हमारे दीन को आजादी मिलेगी यहां हिंदुस्तान, वरना सबको ईसाई बना दो। 52,000 उलमा ने जान की कुर्बानी दी और हजारों मुसलमानों ने जान की कुर्बानी दी। सुप्रीम कोर्ट के बड़े जज, बड़े वकील है प्रशांत भूषण, अभी उनका बयान मैंने सुना कि सबसे ज्यादा देश को आजाद करने में मुसलमानों का हिस्सा है। जोर से बोलो भाई, किसका हिस्सा है? सबसे ज्यादा, और उसमें उलमा का सबसे, मदारिस छोड़ दिए। आज पूरी देख लो, आज उसी हिंदुस्तान से दावत और तबलीग का काम आम हुआ। उनकी निगाहें देखो उन बुजुर्गों की, कि तुम यहां से जाओगे तो अल्लाह का दीन फैलेगा। आज वो दावत और तबलीग का काम जोर से बेशक बोलो पूरे आलम में फैला है। वो नजर थी हजरत मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह, सैयदुत ताइफा हजरत मौलाना हुज्जतुल इस्लाम हजरत मौलाना महमूद हसन साहब गंगोही रहमतुल्लाह, हजरत मौलाना महमूद हसन साहब देवबंदी रहमतुल्लाह, बड़े बड़े काबिर थे जिन्होंने अपनी अंदर की निगाहों से देखा था कि यहाँ से जाएंगे तो मदारिस आम होंगे, दावत तो तबलीग का काम आम होगा, खानकाहें आम होगी, मुसलमान तरक्की करें। कहने का मंशा यह है, अब जुलेखा का ईमान तो देखो, वो किस्सा छोड़ दो, असल जो चीज सीखने की है कुरान से, कुरान ये बतलाना चाहता है कि जुलेखा ने जवाब दिया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम, जब मैं आपके पीछे पड़ी थी और आपको तोहमत लगी और आपको जेल में जाना पड़ा, उस वक्त मेरे पास ईमान नहीं था। जल्दी से बोलो भाई, मेरे पास ईमान, अब अल्लाह ने आपके वास्ते से मुझे ईमान दिया है तो वो ईमान ने ऐसी चाशनी दी है और अंदर रूहानियत और नूरानियत भरी है ईमान की बुनियाद पर, गए यूसुफ अल्लाह की मोहब्बत के सामने आपकी मोहब्बत मुझे बेकार नजर आती। कई किसी हाल में भी दीन को नहीं छोड़ा। उनके घर वाले हजरत जुलेखा भी ईमान लाई, उसका ईमान का हाल दे, दीन नहीं छोड़ा। आज हम लोग दुनिया हासिल करना चाहते हैं दीन छोड़कर, घरों में पर्दा नहीं, लड़कियों के ड्रेस देखो आप, किसी मुसलमान की शादी में मंडप में जाके देखो, आपको अंदाज नहीं होगा कि मुसलमानों की शादी है। पर्दा तो औरत पर फर्ज है, जैसे नमाज फर्ज है, मसाइल की किताबों में लिखा कुरान हदीस से, इसी तरह औरत पर पर्दा, जैसे नमाज फर्ज है, पर्दा फर्ज है। मैं ये अर्ज कर रहा था, आखिरी बात, अब दो चार मिनट में ख़त्म हो जाए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ज़ुलेखा के साथ ज़िंदगी गुजार, अब ये वक्त के बादशाह बन गए। साल में एक दिन आता था जिसमें अनाज और गल्ला मुल्क के एक एक देशवासी को दिया जाता था। सब लोग आते थे अपने अपने थैले लेकर और गल्ला और अनाज ले जाते। वो 11 भाई भी आए, भाई ज़रा ज़ोर से बोलो ना, बात समझ में आ रही है? वो 11 भाई भी आए जिन्होंने कुएं में डाला था। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम समझ गए कि यही 11 गिलिंदर है, यही हुआ है। चेहरे से पहचान गए, वो नूरे नबुवत था उनके पास। इधर वक्त के बादशाह भी बन गए, इधर अल्लाह के नबी भी बना दिए, दो अहदे, दुनिया का भी अहदा और दीन का भी अहदा। सुनो ध्यान से, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आप कौन हो? कहा हम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, अल्लाह के नबी जो कनान में रहते हैं। तो कहा तुम्हारे दूसरे दो भाई थे वो कहाँ? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम खुद पूछ रहे हैं। तो देखो तो सही, आप
उनकी जबान देखो आप कितनी झूठी थी, हसद की जुबान। कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बचपन में चोरी की थी, उस चोरी के इसमें वो इवज में पकड़ा गए थे और बादशाह ने उसको अपने पास रख लिया था। चोरी के गुनाह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगाए, हालांकि बिल्कुल झूठी बात, ऐसा कोई किस्सा हुआ ही नहीं था। कहा दूसरे भाई थे वो, कहा कि वो जो है वो वालिद ने अपने पास रख लिया है बिन्यामीन को। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम 11 भाई आए हो, दूसरे भाई 12वें को लेकर नहीं आओगे जब तक तुम्हारे थैलों में गल्ला अनाज नहीं पके, डालेंगे नहीं, हम वक्त के बादशाह हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ट्रिक की अपने सगे भाई को हासिल करने के, क्योंकि यूसुफ और बिन्यामीन दो सगे भाई थे। भाई जोर से बोलो कौन थे, यूसुफ और बिन्यामीन। वालिद के पास गए, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्होंने कहा कि बादशाह सलामत ने हमारे थैले ले लिए और कहा कि जब तक बिन्यामीन 12वां भाई नहीं आएगा तब तक आपको गल्ला नहीं मिले, आप बिन्यामीन को हमारे पास साथ भेज। हजरत यूसुफ अली याकूब अलैहिस्सलाम रो रहे हैं कनान में यूसुफ की जुदाई पर। यूसुफ अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम बाप बेटे में जब से कुएं में डाले था 40 साल की जुदाई हो गई थी, बाप ने बेटे को नहीं देखा था, बेटे ने बाप को। अल्लाह की तरफ से इम्तिहान था, परीक्षा थी, वह एग्जाम थी। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने देखा कि वो 11 आ रहे हैं भाई को लेकर। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने एक ट्रिक बतलाई कि बिन्यामीन को अपने पास रखना है तो आपके बादशाह सलामत का जो सोने का प्याला है जिसमें पानी पिया जाता है, आप वो कीमती प्याला जो है बिन्यामीन के थैले में डाल दो, और जब ये दरवाजे पर पहुंचे जो शहर का दरवाज़ा है तो यहाँ पुकारो के ए चोरी करने वालों इधर आओ। एक ट्रिक बतलाई बिन्यामीन को अपने पास रखने के लिए, अय्यतुहल अईरु इन्नकुम लसारिकून, ए काफले वालों इधर आओ, तुमने हमारा प्याला चोरी किया। अब वो सबके थैले चेक किए, किसी के थैले में से नहीं निकला, निकला तो बिन्यामीन के थैले में से निकला। वो ट्रिक अल्लाह ने बतलाई थी सिर्फ बिन्यामीन को हासिल करने के लिए, लिहाजा बिन्यामीन को अपने पास रख लिया। अब ये लोग भाई लोग मशवरा कर रहे हैं, एक भाई तो यूसुफ को खोया है, वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ही कह रहे हैं, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को सब मालूम है कि ये मेरे 11 भाई, मगर भाइयों को खबर नहीं कि जिनको कुएं में डाला था यही वो वक्त का बादशाह है और अल्लाह का नबी भी बना, उनको खबर ही नहीं। मुसलमानों, वो 11 मशवरा कर रहे हैं कि वालिद साहब को क्या जवाब देंगे, एक यूसुफ तो बर्बाद हो गए कुएं में डाल दिया था और ये दूसरा बिन्यामीन भी नहीं हो, तो रोते रोते हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखें चली गई, पूरी तरह बिल्कुल कुछ दिखाई नहीं देता, इतना रोए कि आंखों का पानी सूख गया, इतना रोए अल्लाह के सामने। वो रोना ऐसे ही रोना नहीं, अल्लाह के सामने रोना कि अल्लाह तू इम्तिहान ले रहा है, मुझे सब्र अता कर, मेरा बच्चा खूबसूरत बच्चा चला गया यूसुफ, और जिसके बारे में बचपन से ख्वाब देखा था कि 11 सितारे 12वां सूरज और 13वां चांद उनको सजदा करेंगे, यानी यही 11 भाई और दूसरा सूरज चांद यानी माँ बाप इनकी इज्जत करें, और वो वक्त का बादशाह बनेगा, अल्लाह का नबी बनेगा। बचपन में ख्वाब देखा था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कि 11 सितारे 12वां सूरज और 13वां चांद उनको सजदा कर रहे, उस ख्वाब की ताबीर थी ये कि नबी भी बनाए गए और यूसुफ अलैहिस्सलाम वक्त के बादशाह भी बने। चुनांचे मुसलमान हुआ ये कि वालिद के पास गए, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और रोने लगे। अब इधर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने छोटे भाई बिन्यामीन को तन्हाई के कमरे में ले गए, वक्त का बादशाह है, प्राइम मिनिस्टर हैं और अल्लाह के नबी भी हैं, उनसे पूछा क्या आप मुझे जानते हैं, कहा मैं नहीं जानता, कहा कि अन यूसुफ वहादाखी, ऐसा रो पड़े हैं दोनों भाई, ऐसे गले लगकर मिले मुसलमानों 40 बरस के बाद, ज़रा ज़ोर से बोलो पूरा मजमा कितने बरस के बाद, कि आसमान और ज़मीन ने और फरिश्तों ने कभी ऐसा मंजर नहीं देखा। क्योंकि बिन्यामीन भी रो रहे थे कि मेरा भाई चला गया,
اور یوسف علیہ السلام کو خبر نہیں تھی کہ بھائی کہاں ہے، والد کہاں. یہ سمجھ گئے کہ یہی 11 بھائی ہیں جنہوں نے مجھے کنویں میں ڈالا تھا، دوسری ماں کے بیٹے. اب بنیامین ساتھ ہو گئے، اب حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک اپنے وزیر کو بھیجا کنعان، جہاں حضرت یعقوب علیہ السلام والد رہتے تھے، ایک چھوٹی سی جھونپڑی میں. اس کی ایک کھڑکی تھی ہوا آنے کے لیے، ایک دروازہ تھا، ایک کھڑکی تھی. جھونپڑی جھونپڑی ہوتی ہے، آج بھی وہ جگہ بتلائی جاتی کہ یہاں یعقوب علیہ السلام کا مکان تھا. تاریخی چیز ہے، اس پر یقین کیا بھی جا سکتا ہے، نہیں بھی کیا جا سکتا. کھڑکی کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، ہوا آ رہی، اتنے میں مسلمانوں ایک ہوا اس کھڑکی سے اتنی روحانیت بھری نکلی. وہ قاصد حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا کرتا مبارک نکال کر اس وزیر کو دیا اور کہا تو مصر سے کنعان جا، پیلسٹائن جہاں مسجد اقصی ہے، میرے والد کا یہ مکان ہے، وہاں پوچھنا مکان کہاں ہے. میرے والد صاحب، مجھے اللہ نے آسمانوں سے بتلا وحی کے ذریعے کہ میرے والد میری جدائی میں روتے روتے آنکھیں کھو بیٹھے. یہ میرا کرتا مبارک لے جاؤ، یہ بادشاہ کا کرتا ہے مگر اس میں نور نبوت ہے، نبوت کا نور بھرا ہوا. یہ کرتا جا کر والد صاحب کے چہرے مبارک پر ڈال دینا، اللہ معجزہ بتلائے گا، اس کرتے کی برکت سے میرے والد کی آنکھیں واپس آ جائیں گی. چنانچہ وزیر راستے میں پہنچا ہے، ابھی وہاں پہنچا بھی نہیں، اور وہ جو تھیلے میں کرتا رکھا ہوا یوسف علیہ السلام کا، وہ کرتے کے اندر سے ہوا تھیلے میں سے کرتے میں گئی، اور کرتے کو لگتے ہوئے وہ ہوا حضرت یعقوب علیہ السلام کی کھڑکی میں گئی جہاں حضرت یعقوب علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے، اور اندر سے بچپن میں یوسف علیہ السلام کے بدن مبارک سے جو خوشبو آتی تھی وہ خوشبو سونگ لی وہ ہوا کے اندر. ابھی ایلچی اور قاصد اور وزیر پہنچا بھی نہیں، حضرت یعقوب علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، وہ ہوا کی خوشبو سن کر زور سے کھڑے ہو گئے اپنے بستر پر سے، اور اللہ اکبر کا نعرہ لگایا زور سے، اے اللہ تیری عزت کی قسم میرا بیٹا یوسف زندہ ہے، میرا بیٹا یوسف زندہ ہے. وہ ہوا میں حضرت یوسف علیہ السلام کے بدن مبارک کی خوشبو سونگ لی. 40 برس کے بعد خوشخبری ہوا کے ذریعے ملی کہ اللہ میرا بیٹا یوسف زندہ ہے. یہ ہوا ہی وہ ایسا سمجھے کہ میرا بیٹا یہاں آ رہا ہے، ان کو کچھ خبر نہیں کہ میرا بیٹا وقت کا بادشاہ ہے اور اللہ کا نبی بھی بنا دی. اتنا ضرور تھا کہ اس کی حفاظت اللہ کرنے والا ہے، وہ بچپن کا خواب یاد تھا. چنانچہ تھوڑی دیر کے بعد وہ وزیر پہنچا، وہ کرتا لے کر دستک دی دروازے پر، اس نے سلام کیا. سلام تو حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے چلا رہا ہے، یہ سلام کی جو سنت ہے حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے. پوچھا گیا کہ آپ کون ہیں؟ کہا کہ میں آپ کا بیٹا یوسف علیہ السلام جو وقت کے بادشاہ اور اللہ کے نبی ہیں، ان کی طرف سے وزیر آیا ہوں. انہوں نے کہا اللہ نے آسمانوں سے بتایا کہ آپ کی آنکھیں چلی. کہا بے شک میری آنکھیں میرے بیٹے کی جدائی میں اللہ کے سامنے روتے روتے چلی گئی. کہا یہ کرتا لے کر آیا ہوں، مجھے آپ اجازت دے میں یہ کرتا آپ کے چہرے پر ڈال دوں. حضرت یوسف علیہ السلام نے مجھ سے فرمایا ہے. کہا ڈال دو. چہرے پر ڈالتے ہی اللہ نے آنکھوں کا نور دوبارہ واپس عطا فرما. آنکھیں واپس آ گئی. اور سنو آگے، ہم اور آپ ہوتے نا تو خدا جانے کیا کیا مانگتے. کسی کی زمین بیچتے ہیں تو وکالت کر کے 2% پیسے مانگتے ہیں نا، 2%، تو 2% آپ کو دے. یہ خوشخبری لے کر آیا تھا کہ آپ کا بچہ یوسف زندہ. حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی قسم میں اللہ کا نبی ہوں، تو میرے لیے میرے بیٹے کے زندہ ہونے کی خوشخبری لایا، اگر یوسف زندہ ہے تو بنیامین بھی زندہ ہے، تو مجھ سے مانگ، آج جو مانگنا ہو مانگ لے، میں اللہ کا نبی ہوں، میری دعا اللہ فوراً قبول کرے گا، میں تیرے حق میں دعا کرتا ہوں. مسلمانوں، وہ آنے والا وزیر جو حضرت یوسف علیہ السلام کا وزیر تھا، کوئی اور چیز نہیں مانگی، مانگی تو یہ مانگی کہ اللہ کے نبی حضرت یعقوب علیہ السلام میرے لیے یہ دعا کر دو، اللہ دنیا سے لے جائے تو مجھے ایمان پر موت عطا فرما، مجھے کوئی چیز نہیں چاہیے، میں دنیا سے جاؤں تو اللہ مجھے ایمان پر موت دے.
कितना बड़ा आदमी होगा वो वजीर, सोचो तो सही। ज़रा आमीन कहो, सब मिल, अल्लाह पूरी उम्मत को, ईमान वाली उम्मत को, अल्लाह सबको ईमान पर मौत अता फरमा। चुनांचे मुसलमानों, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त दुआ की कि अल्लाह इसको ईमान पर, इसको लंबी उम्र अता फरमा, और जब मौत आए तो इसको ईमान पर मौत अता फरमा। ये दुआ कबूल हो गई, कहा तेरा काम हो जाएगा, वो अल्लाह के नबी थे। अब मुसलमानों, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बहुत बड़ा जलसा किया, बहुत बड़ा जलसा किया। उस ज़माने में मुल्क भर में हज़ारों आदमी, या तो करोड़ों में अभी थे उस वक्त, पूरे मुल्क कनान और मिस्र मिलकर हज़ारों आदमी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम वक्त के बादशाह, अल्लाह के नबी, समझे आप। और वो 11 भाई बिन्यामीन को लेकर आए, तो बिन्यामीन अपने पास थे, और वो 11 को भी बुला लिया, और वो 11 जो भाई जिन्होंने कुएं में डाला था ना, उनको भी बुला लिया। और उनको बुलाने के बाद उन लोगों से कोई शिकायत नहीं की, बल्कि मुसलमानों माफ़ी का ऐलान कर दिया। ज़रा पूरा मजमा ज़ोर से बोलो, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किसका ऐलान किया? माफ़ी का, कि जाओ आज मेरी तरफ से माफ़ है, तुमने मुझे कुएं में डाला था, मुझे बेच डाला था, तुम्हारी नीयतें हला को बर्बाद करने की थी, मगर जाओ अल्लाह के वास्ते मैं तुम्हें माफ़ करता हूँ। चुनांचे वो जलसे में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है विराजमान थे सदर की हैसियत से, और ये माँ बाप भी आए, जो यूसुफ और बिन्यामीन की माँ थी वो, और वो 11 भाई और ये दोनों माँ बाप, 13 जो बचपन में ख्वाब देखा था कि 13 के 13 सजदा कर रहे हैं, ये इसकी तरफ इशारा था, ये तमाम के तमाम आकर आपको इज्जत का सजदा करेंगे। चुनांचे 13 के 13 ने इज्जत का सजदा किया था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की शरीयत में इज्जत का सजदा जायज़ था, ये याद रखना। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम की शरीयत तक माँ बाप को, रिश्तेदारों को, बड़े को, उस्ताद को, पीर को इज्जत का सजदा करना जायज़ था, मगर उसके बाद जितनी शरीयतें आई, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत में भी हराम था, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इज्जत के सजदे के वहम को भी हराम करार दिया। किसी उस्ताद को नहीं कर सकते, माँ बाप को नहीं कर सकते, माँ बाप औलाद को नहीं कर सकती, किसी पीर को नहीं कर सकते, किसी मुरीद को नहीं कर सकते, किसी उस्ताद और शेख को नहीं कर सकते, किसी को आप इज्जत का सजदा नहीं कर सकते। इज्जत का सजदा करोगे तो ईमान से जाओगे, हराम है। अब जो है सिर्फ इबादत का सजदा, और ज़ोर से बोलो, वो सिर्फ किसके लिए है? अल्लाह के लिए। आप किसी वली के मज़ार पर भी झुक नहीं सकते, किसी भी वली के मज़ार, नबी के मज़ार पर इजाज़त नहीं है तो वली के मज़ार पर कैसे इजाज़त हो? आप किसी भी वली के मज़ार पर जाओ, नबी के मज़ार पर जाओ, वहाँ कुरान खानी करो, बस दुआ मांगो, और उससे आगे कोई आगे की इजाज़त नहीं। तो देखो अल्लाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कितना चमकाया, दीन किसी हालत में नहीं छोड़ा। भाई सब मिलकर ज़ोर से बोलो ना, अब दुआ करा लेते, दीन किसी हालत में भी छोड़ा नहीं। आज हम नियत करके जाएं, ज़रा ज़ोर से अब दुआ करा लेते, बात पूरी हो गई, इंशाल्लाह। ज़ोर से बोलो कि इंशाल्लाह दीन किसी हालत में नहीं छोड़े। मुझे मेरे दिल को इत्मीनान नहीं हुआ जितना ज़ोर से बोलना चाहे, इंशाल्लाह ज़ोर से कहो कि अल्लाह का दीन किसी हाल में नहीं छोड़े। अब बात हुई माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपकी इस नेमत को कबूल फरमाए, और अल्लाह आपके बैठने को कबूल फरमाए। हम हाफिज़ ज़करिया को भी मुबारकबाद देते हैं, उनके घर वालों को भी मुबारकबाद देते हैं, इसके माँ बाप को, रिश्तेदारों को, इसकी दादी को, सबको मुबारकबाद पेश करते हैं। अल्लाह ताला शानों इन लोगों को दुनिया में भी नवाजे, आखिरत में भी नवाजे। और हम सब ये नियत करके जाएं कि जैसे हाजी अब्दुल रशीद खान मरहूम रहमतुल्लाह अलैह ने नियत की थी, नियत की थी कि ये बच्चे हाफिज़ और आलिम बने, कारी बने, मुफ्ती बने, और उम्मत के काम आए। ये हमेशा जुमला बोलते थे, हमेशा बोलते थे, मुझे कहते थे मैं ज़िंदा रहूं या ना रहूं, अब देखना ये उम्मत के काम आए। तो देखो उम्मत के काम आ रहे हैं। आप भी नियत करो कि अपनी औलाद में, और इंशाल्लाह नवासों और पोतों में भी अल्लाह उलमाए किराम जो उम्मत के काम के बने, अल्लाह ऐसे उलमा पैदा फरमाए। बस वाखिर इंशाल्लाह बोलो ना ज़ोर से। और अल्लाह मैं दुआ करता हूँ अल्लाह आपको दीन के साथ दुनियावी तालीम में भी अल्लाह आप सबको, हम सबको कामयाब फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
अब आखिरी बात यह है कि दीन पर कायम रहने के लिए हमेशा बार बार उलमाए किराम को बुलाया करो। बहुत उलमाए किराम ये रांधेर में है, आगे भी आपको कहा था, ये दो दो गंगा जमुना बह रही है, वहाँ से उनको पकड़ लाओ। महीने में एक बार तो बयान होना ही चाहिए। जैसे ज़मीन सूख जाती है और उसको बारिश की ज़रूरत है, तो ये दिल की ज़मीन भी जो है ना शैतान और नफ्स की वजह से मर जाती है। ज़रा ज़ोर से बेशक बोलो, इसको भी ज़िंदा करने की ज़रूरत। देखो कैसे मरे हुए बोल रहे हैं, बेशक बोलो ना ज़ोर से। हाँ, तो इसको भी ज़िंदा करने की ज़रूरत है। वो उलमा के बयानात से होगा, उलमा की मजलिसों से। और दावत तो तबलीग के काम में सारे मुसलमान हिस्सा लें, सारे मुसलमान। और वो किस तरह कि आदमी तीन दिन का मज़ा चखे, 27 दिन कमाए, 3 दिन अल्लाह के रास्ते में जाए। रातों को घर की रोज़ाना की तालीम, मैं अपने घर की बात करता हूँ, किसी से क्या रोने। हम लोग तो कुरान हदीस में नहाते हैं सुबह से शाम तक, ये उलमा भी नहाते हैं, डुबकियाँ मारते अंदर। अल्लाह का शुक्र है हमारे घर में उसके बावजूद भी रातों को तालीम नहीं छूटती। जुमेरात को मैं जाता हूँ, आज तो मैं यहाँ गया था, ये तो घर वाले मुझे सुबह वालदा हयात थी तो वालदा के मुलसब आज आप पढ़ो। ये फ़ज़ाइल आमाल जिन्होंने लिखी ना, शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह, मदीने मुनव्वरा में अरब और अजम के उलमा को हरम में बैठकर 20 साल तक अरबी में बुखारी का दर्स दिया। ये शेख ज़करिया रहम, जिन्होंने फ़ज़ाइल आमाल लिखी। हमारे इसमें कुरान हदीस जो आप हमसे सुना अभी आपने, यही कुरान हदीस सब मिलकर ज़ोर से बोलो भाई, कौन सी किताब में है? ज़रा ज़ोर से बोलो ना, फ़ज़ाइल आमाल। इसका 5 मिनट भी घर में तालीम होनी चाहिए। दीन आएगी ना तो घर में दीन ज़िंदा होगा, अंदर की रूह। आज हमारा बदन तो ज़िंदा है मगर रूह मरी हुई पड़ी। हम लोग डालियों पर पानी मालते हैं, डालियों पर, पत्तों पर, उससे दरख्त ज़िंदा नहीं रहेगा। जड़ में पानी डालो, जड़ में पानी डालो, और जड़ में पानी जाएगा तो दरख्त ज़िंदा रहेगा। और जड़ में पानी उस वक्त जाएगा जब हमारे घरों में कुरान हदीस होगा। और अब देखो क़यामत बहुत करीब है, बड़ी निशानियाँ शुरू हो गई। अभी उस पर बयान नहीं करना, आप सुनते ही रहते हैं। अगर आपको यकीन ना आया तो आप अल्लाह ताला से इस्तिखारा करके पूछो। चंद बरसों में दुनिया ख़त्म होने वाली, चंद बरस बाकी। बेहिसाब जलजले हो रहे हैं। अभी मैं 12 बजे ना गुज़िश्ता कल 222 के या 23 हुए थे, पूरे दिन में जलजले, पूरी कायनात ऐसे ज़मीन ऐसे हिल रही। हम लोगों ने गुजरात में कितने झटके खाए तो भी लोगों को असर नहीं। इसी उल्पाड़ में मैं कहकर गया था अभी चंद महीनों पहले, तुर्की में जलजला हुआ भाई, बेशक बोलो ज़ोर से, 1 लाख आदमी मर गए, नहीं मर गए? अभी वापस हफ्ते पहले हुआ 5.9 का, 12-14 आदमी मर गए और 50 से ऊपर आदमी जख्मी हुए। बेहिसाब नुकसान है बिल्डिंगों को, पूरी धरती ऐसे कांप रही। टाइम में से बरकत उठा ली गई। जुमा जुमा तो 8 दिन एक दिन की तरह ऐसे फटाफट जा रहा। अभी रमज़ान के बाद मदरसा शुरू हुआ, बकरीद भी गई और ये हमारी ससमाई की छुट्टी आ गई 5 अक्टूबर को, वो भी चली जाएगी ना, रजब शाबान की खबर आ जाएगी, वापस रमज़ान धड़ाधड़ धड़ाधड़, उसके बाद दमादम कयामत भी आ जाए। चंद बरस बाकी, चंद बरस। उलमा की 20 किताबें मार्केट में छप के आ गई, 20 किताबें खालिस दज्जाल पर, अरबी में उर्दू में। सबका ये कहना है कि 24-25-26 का साल इंतहाई ख़तरनाक है, इसमें निकलने का पूरा चांस, अंदाज़ा बतला रहा। 1-2 साल आगे पीछे हो सकता है। साइंस वाले बार बार ऐलान कर रहे हैं, यूँ रोज़ मंजीर बजाते हैं मुसलमान साइंस के, रोज़ मंजीर बजाते हैं। और जब साइंस के हवाले हम देते हैं तो एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल देते हैं। ये लोग कह रहे हैं कि हम सूरज को हमने देखा बराबर कि पश्चिम की दिशा में जाने के लिए टर्न ले लिया। ये आपका टाइम्स ऑफ इंडिया, नई दिल्ली का सबसे ऊँचा अखबार, सबसे ज़्यादा तादाद में इंडिया में टाइम्स ऑफ इंडिया छपता है, उसके बाद इंडियन एक्सप्रेस। उसकी रिपोर्ट है साइंस वालों के हवाले से कि ये जिस रफ्तार से पश्चिम की दिशा में चल रहा है, अगर इसी रफ्तार से रोज़ाना चला तो 2037 में 100% यानी 100% सूरज पश्चिम से निकलने का चांस है। ये लोग अंदाज़ा बतला रहे। जैसे अभी काले बादल आएंगे तो ये लोग कहेंगे कि बारिश होने का चांस है। भाई ज़ोर से बोलो, क्या होने का चांस है? फिर आगे बरसाना नहीं बरसाना, ज़ोर से बोलो, ये किसका काम है? मगर सब मिलकर जवाब दो, इनको काले बादल बतलाए किसने? अल्लाह ने। हवा का दबाव हुआ समंदर में, ये अल्लाह ने बतलाया। हवा का दबाव अल्लाह ने दिया समंदर में,
ये साइंस वालों का काम सिर्फ देखकर बतलाना है। ये लोग अभी कह रहे हैं कि पश्चिम की दिशा में सूरज चल रहा है रोज, और 2037 में 100% निकलने का पूरा चांस। अब आप कुरान मजीद पढ़ते हैं, ये तो अभी की औलाद है साइंस वाले। हमारा ईमान तो बेशक बोलो रब्बुल आलमीन पर है। कुरान में है कि जब सूरज पश्चिम से निकल जाएगा, सब मिलकर जोर से बोलो तो तौबा का दरवाजा बंद हो जाएगा। अब आप साइंस वालों को गालियां दोगे 2037 का ऐलान कर रहे हैं। उसके बाद बुखारी शरीफ की हदीस में जो सूरज पश्चिम से निकल गया तो धमाधम दूसरी निशानियां पूरी हो जाएगी और कयामत खड़ी हो जाएगी। उसके बाद इंशाल्लाह जन्नत बहुत आसान हो जाएगी। बोलो ना जोर से इंशाल्लाह। ये दुनिया तो फानी है मगर लोग समझने के लिए तैयार नहीं। यकीन कमज़ोर है हमारा, बस हमारा एक ही, हमारा दुख एक ही चीज़ का है, मरने के बाद दोबारा जिंदा होने पर ईमान कमज़ोर है। ईमान है मगर कमज़ोर है। ज़रा ज़ोर से बोलो ईमान है मगर उसको मजबूत करने की ज़रूरत है। यूं देखो जैसे मैं आपको देख रहा हूँ, आप मुझे देख रहे हैं, मेरी और आपकी आंखें बेशक बोलो जोर से धोखा खा सकती है मगर अल्लाह का वादा झूठा नहीं हो सकता है। ये ईमान है हमारा। या यहाँ हम लोग कमज़ोर पड़ जाते हैं। हम लोग कश्मीर जाते हैं बयान करने के लिए। अभी कश्मीर की बात छोड़ो, आप लोग भी घूमने फिरने जाते होंगे, जमाते जाती है अल्लाह के रास्ते में। अभी मैं यहाँ दाहोद जा रहा था तो एक जमात बम्बई की कश्मीर जा रही थी। कश्मीर जाता हूँ नहीं, अभी ये पूरी सूरत की सरजमीन, भरूच की सर, आप कहीं रोड से गुजरो ट्रेन से तो आप अभी बरसात के मौसम में देखोगे तो ये सब कश्मीरी मालूम होता है। कितना खूबसूरत मालूम होता है सरजमीन, लगता है जैसे दुल्हन बनी है सजी सजाई। तो मैं अल्लाह से कहता हूँ, अल्लाह आपने एक बरसात के पानी से ये मरी हुई ज़मीन को जन्नत कश्मीर जैसा खूबसूरत बना दिया है तो अल्लाह आपकी जन्नत कितनी खूबसूरत है। भाई बोलो ने बेशक, ये ईमान बोलता है। ये ईमान अंदर से यकीन मजबूत करो कि मरने के बाद जन्नत में बोलो इंशाल्लाह हमेशा के लिए रहना। जो जमीन पर ला सकता है जोर से बेशक बोलो जोर से, वो जन्नत में भी ला सकता है। बस वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये मौल साहब एक मदरसे से आए हैं, बाहर जाओ, ये आसाम में बहुत गरीब इलाके से आए हैं, तो आप हजरात से दरख्वास्त है, लड़कियों का मदरसा चला रहे, 300 लड़कियां इनके मदरसे में पढ़ती है और माशाल्लाह सब ज़्यादातर गरीब बच्चियाँ। आसाम भी हर साल जाता हूँ, गुजरात छोड़ के जाओ आप, बम्बई बाकी इलाके इतने गरीब हैं अल्लाह की पना। तो आप हजरात इनको दिल खोल कर ज़रा मदद करते जाओ, ढूंढ के जाना कि कहाँ वो मौल साहब बैठे। ऐसा नहीं कि आँख मिचोलिए करके निकल जाओ। ये मदरसे कोई हुकूमत पैसा नहीं देती है, ये जो बच्चे हाफिज़ कुरान बनते आलिम बनते, हम लोगों ने किसी 5 रुपये 10 रुपये 100 रुपये 500 रुपये लिल्ला मदरसे को दिया, या गरीब बच्चे को ज़कात दी किताबें लाने के लिए। आपके पैसे उनके कपड़ों पर खर्च होते हैं, उनकी दवाओं पर खर्च होते हैं। इंशाल्लाह बोलो ज़ोर से, ये कभी अल्लाह बेकार नहीं जाने दे। आप कब्रों में मज़े करेंगे और जन्नत में मज़े करेंगे। अब दोबारा ज़िंदा होने का वक्त करीब आ गया, मदारिस मजबूत होंगे तो हमारा दावत व तबलीग का काम भी मजबूत होगा। हमारे भाई अब्दुल वहाब आए हैं अभी सूरत से, वो भी उधर से आए आंध्र प्रदेश में, वो कह रहे थे कि मौलाना काम में बहुत तकलीफ आ रही थी, और तकलीफ़ इसलिए आ रही कि मकातिब ने, मैं कर्नाटका गया था, अब वो जिस इलाके में गए उस इलाके में मेरा जाना नहीं हुआ आंध्र प्रदेश, मैं दूसरे इलाकों में गया था। तब मैं कहा कि इंशाल्लाह हम लोग उस पर भी ध्यान देंगे, उधर भी मकातिब अल्लाह ने चाहा तो खोलेंगे। मकातिब मजबूत होंगे ना छोटे बच्चों के मदरसे, तो फिर वहाँ काम तबलीग का, खानकाहों का, सब दीन पर चल। गुजरात में देखो मकातिब गांव गांव आम है माशाल्लाह, गांव गांव, तो वहाँ सब आसानी अल्हम्दुलिल्लाह। हमको देखा देखी अहले बिदत ने भी बहुत मकतब खोल, तो उनके बच्चे दीन पढ़ रहे हैं। इसलिए अब हजरात ये मदरसे वाले मौल साहब को मदद करके जाएँ। अल्लाह ताला आपके बैठने को कबूल फरमाए। हमारे हाफिज़ ज़करिया को और मौलवी याहिया को अल्लाह ताला सब मिलकर ज़ोर से आमीन को अल्लाह आलिम बाअमल बनाए, और भी जो उल्पाड़ के बच्चे पढ़ रहे हैं अल्लाह सबको आलिम बाअमल बना दे और उम्मत के काम का बनाए। हमारी नस्लों में अल्लाह उलमा सुलहा डॉक्टर इंजीनियर सब पैदा करे, मगर अल्लाह दीन वाली औलाद नसीब फरमाए। और मैं हमारे माज भाई को, उनकी फैमिली को, उनकी बच्चे की दादी को और सब रिश्तेदारों को आपकी तरफ से मेरी तरफ से मुबारकबादी पेश करता हूँ।
مرحوم حاجی عبدالرشید خان صاحب رحمت اللہ علیہ کے دعا کرتے ہیں اللہ ان کی قبر کو نور سے بھرے، یہ نیکیاں چھوڑ کر گئے ان کے لیے صدقے جاریہ، صدقے جاریہ، ہمیشہ انسان ثواب لوٹتا رہتا ہے، ایک سیکنڈ خالی نہیں ثواب لوٹنے سے، یہ اولاد تیار کر کے دادا ہی کی برکت، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے اور جو دادی ان کی حیات ہے اللہ ان کو تندرستی عطا فرمائے، لمبی عمر عطا فرمائے، اور ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ ان بچوں کو صدقے جاریہ بنائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ وقت بہت زیادہ ہو گیا، یہ وقت زیادہ ہو آپ لوگوں کی وجہ سے، آپ کو سورہ یوسف سننی تھی تو میں نے قرآن کی فضیلت کے ساتھ، یہ یوسف علیہ السلام نے کسی حال میں بھی اللہ کا دین نہیں چھوڑا تو اس نسبت سے دو چار باتیں کہہ دی، اللہ میرے آپ کے بیٹھنے کو قبول فرمائے، درود شریف پڑھ لے دعا۔ قاری صاحب دعا کر، موز بھائی کچھ ہے، ہو گیا سر اعلان ویلان ہے کچھ؟ ہاں بھائی آئس کریم کا اعلان ہے نا، ہے نا؟ ہاں بھائی آپ سب کے لیے ماشاء اللہ آئس کریم کی خوشخبری ہے، آپ کھا کر جائیں اور دیکھو مسجد کے صحن میں گرنے نہیں، گرنے نہ پائے، خراب نہ ہو، بسم اللہ والا برکت اللہ کہہ کر کھائیں، اور اللہ متم من اطعمنا وسقی من سقانا آمین کر کہہ کر پڑھ کر جائیں، اللہ اس کا ثواب تمام امت کے مرحومین کو اور خاص کر حاجی عبدالرشید خان صاحب پر، خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو نصیب فرمائے، درود شریف پر لے دعا کر لو، قرآن کے ختم کی دعا ہے قبول ہوتی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی خیر خلق محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، مولا ہم بہت گناہ گار ہیں، بڑے خطا کار، سیاہ کار، بڑے مجرم ہیں، آپ کی بارگاہ کے بہت بڑے پاپی ہیں، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما، ہماری عمروں میں برکت عطا فرما، نیک اعمال کے ساتھ، تندرستی کے ساتھ، گناہوں سے بچاتے ہوئے تیرے دین کا کام کراتے ہوئے، اور مولا جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، اے اللہ ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں، ہم سب کو ایمان پر موت عطا فرما۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جو قاصد حضرت یعقوب علیہ السلام کے ساتھ کے پاس بھیجا تھا، حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ آج تو مانگ، جو مانگنا ہے مانگ لے، میں تیرے لیے دعا مانگتا ہوں اللہ کا نبی۔ اللہ اس بندے نے یہی مانگا تھا کہ میں دنیا سے جاؤں تو ایمان پر موت مل جائے، اے اللہ ہم سب ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں، ہم سب کو ایمان پر موت عطا فرما، ہمیں لمبی عمر عطا فرما، دنیا سے جاتے وقت ایمان پر موت عطا فرما۔ اللہ اس مجمع کو جو لمبی دیر تک بیٹھا رہا اور چون چاں تک نہیں کیا، اے اللہ ان کے اس بیٹھنے کو دنیا آخرت میں اس کا بہتر بدل عطا فرما۔ یا علماء کرام جو کفلتا سے آئے ہیں، قراء کرام بھی لمبی دیر تک بیٹھے رہے، اللہ ان سب کے بیٹھنے کو قبول فرما۔ ہمارے حافظ زکریہ کو اللہ دنیا میں بھی نواز دے، آخرت میں بھی نواز دے، قرآن کے حروف حفظ کے ساتھ اللہ ان کو قرآن کے معنی بھی سمجھ کر اچھا عالم با عمل بنانے کی توفیق عطا فرما، عالم با عمل بننے کی توفیق عطا فرما۔ مولی یحییٰ بھی مکمل عالم دین بن جائیں اور امت کے کام آئے، اللہ غیب سے ایسی مدد نازل فرما، اللہ یہ امت کو سنبھالنے والے بن جائیں، اللہ ایسے عالم ان کو بنا دے، ایسے اس گاؤں میں جتنے بھی بچے پڑھ رہے سب کو امت کا کام کا بنا دے، اللہ جتنے مرحومین دنیا سے چلے گئے ان سب کی مغفرت فرما۔ حافظ زکریہ کے دادا حاجی عبدالرشید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی اللہ مکمل مغفرت فرما، اللہ فرشتہ صفت انسان تھے، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی قبر کو جنت کے باغیچوں کا ایک باغ بنا دے، اللہ انہوں نے بچے کی تربیت کی دعوت و تبلیغ کے لائن سے، اللہ بڑے فائدے ہیں، لوگ اب سمجھنے لگے دعوت کے کام میں جڑ کر کہ دنیاوی تعلیم میں وہ بات نہیں جو اللہ نے دین میں رکھا ہے۔ اے اللہ اب ڈاکٹر لوگ، انجینئر لوگ، پروفیسر لوگ، لیکچرر لوگ، ممبر آف پارلیمنٹ لوگ، ودھایک لوگ اپنی اولادوں کو عالم بنا رہے ہیں دین کے کاموں میں لگنے کے بعد، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے آنے والی اولادوں کو دین پر قائم فرما، ہمارے مرنے کے بعد ان اولادوں کو اے اللہ ہمیشہ دین پر قائم رکھنا، ان کی نسل قیامت تک رہے وہاں تک اے اللہ یہ دین پر باقی رہے، غیب سے ایسی مدد نازل فرما۔ اے اللہ گھر ان کے گھر والوں کو روزی روٹی میں خوب برکتیں عطا فرما، اے اللہ آج کی مجلس کا ثواب خاص طور سے حاجی عبدالرشید خان صاحب مرحوم کو اور عام طور سے پوری امت کو عطا فرما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تمام پچھلے انبیاء کرام علیہ السلام کو،
और उन पर ईमान लाने वालों सबको इस मजलिस का सवाब अता फरमा। ए अल्लाह मेरी वालदा की भी मगफिरत फरमा, उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमा। अल्लाह उस बेवा औरत ने मुझ पर मेहनत की आपके फजल व करम से, तो आज मैं इस उम्मत के दो बात कहने के लायक हुआ हूँ। अल्लाह इस बेवा औरत की कब्र पर नूर की बारिश नाजिल फरमा, उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमा। अल्लाह उनकी कब्र को रहमतों बरकतों और मगफिरतों से ढांप ले मौला। अल्लाह उनसे तू राज़ी हो जा, उस बेवा औरत से राज़ी हो जा। ऐसे जितनी बेवा औरतें या माँ बहनें कब्रों में सोई है, ऐ अल्लाह उन सब की मगफिरत फरमा। अभी ये अलवा गांव के पास 5 मुसलमान शहीद हो गए, एक हाजी इम्तियाज़ भाई और उनकी घर की 4 औरतें और एक छोटा सा बच्चा बच गया। ऐ अल्लाह इन 5ों 5 की मगफिरत फरमा, उन्हें जन्नत के आला मकाम अता फरमा। अल्लाह जाने वाले जन्नत में पहुंच गए, अब उन सब की मुकम्मल मगफिरत फरमा दे, उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमा। मगर अल्लाह जिन पर मुसीबत आई इनके घर वालों को तू बेहतरीन सब्र अता फरमा, उन्हें बेहतरीन सब्र अता फरमा। भला कयामत बहुत करीब आ गई, जब दोबारा जिंदा करें ईमान वालों में शामिल फरमा। आपके साये के नीचे जगह अता फरमा, आपके अर्श के साये के नीचे जगह अता फरमा, रसूलुल्लाह सासम के झंडे तले हमें जगह अता फरमा। अल्लाह ऐसे ही हमारे दीवा गांव में इंग्लिश के उस्ताद थे, 9 और 10 का धोरण पढ़ाते थे। अल्लाह वो इरफान भाई एक अपनी गलती से दुनिया से चले गए, अल्लाह उनकी उस गलती को माफ़ फरमा दे। अल्लाह वो उनकी उस गलती को माफ़ फरमा दे, हालत इस्तिरार में बदल कर अल्लाह अब रहीम है, अब करीम है, अब गफूर रहीम है। मास्टर इरफान साहब की अल्लाह परसों इनका इंतकाल हुआ, अल्लाह उनकी उस गलती को माफ़ फरमा दे, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमा दे और उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमा। उनके बीवी को दोनों बच्चियों को बेहतरीन सब्र अता फरमा। अल्लाह उनको क्या तकलीफ़ थी कि कदम उठाया वो आप बेहतर जानते हैं, हालत तकलीफ़ में जो कदम उठाया आप अपने फजल से उनको माफ़ फरमा दे। पूरी उम्मत के मरहूमीन जो कब्रों में हैं, हमें कुछ खबर नहीं उनका हाल क्या है, अल्लाह उनकी मुकम्मल बख्शिश फरमा, उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमा। हम सब के मरहूमीन की मुकम्मल बख्शिश फरमा, ख़ासकर हमारे माँ बाप जिन्होंने हमें बड़ी तकलीफ़ों से पाला है, अल्लाह उन माँ बाप को भुलाया नहीं जा सकता, उनकी मुकम्मल मगफिरत फरमा, उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमा। अल्लाह उनकी बाल बाल बख्शिश फरमा, पूरी उम्मत की बख्शिश फरमा। अल्लाह उलमा सुलमा जो मदारिस के जिम्मेदारान जिन्होंने मदारिस कायम किए, दावत व तबलीग का काम हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के ज़रिए हुआ, मदारिस का काम हज़रत मौलाना हुज्जतुल्लाह हुज्जतुल इस्लाम हज़रत मौलाना कासिम साहब नानोतवी जैसे बुज़ुर्गों से हुआ। अल्लाह खानकाहों का निज़ाम हज़रत मौलाना थानवी और हाजी इमदादुल्लाह से हुआ रहमतुल्लाह। अल्लाह इन बुज़ुर्गों के दर्जात को बुलंद फरमा, उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमा। अल्लाह घर घर उलमाए किराम पैदा फरमा, उलमा की मजलिसों में बैठने की तौफीक अता फरमा, दावत व तबलीग के काम में जुड़ने की तौफीक अता फरमा, घरों में तालीम जिंदा हो अल्लाह उसकी तौफीक अता फरमा, खानकाहों के बुज़ुर्गों के हाथ पर बैत होकर मैं अपने दिल की सलाह की तौफीक अता फरमा। हमारी दुआओं को अपने फजल व करम से कबूल फरमा। आखिर में फिर दुआ मांगते हैं हाफिज ज़करिया को, अल्लाह दिन दुनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। हमारी दुआओं को अपने फजल व करम से अपने पाक नामों के तुफ़ैल प्यारे हबीब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल कबूल फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।